We'll start the program. First, I would like to invite Shivashankar sir to kindly inaugurate the session for today and say a few words. Thank you very much, Abhishek and Gaurav. Yes. At the outset, I must congratulate the Bihar Orthopedic Association for doing this wonderful activity during the Bone and Joint Week celebration. I would like to welcome today's speaker, the self-proclaimed enthusiast specialist. So he himself has said that he is an enthusiasm specialist. So all of us are here enthusiastically waiting for him to deliver the goods. So I don't want to stand between him and you for too much of time, but it's customary that during the Bone and Joint Week, how this team was selected, I would like to share few things about this so that the speaker can concentrate more during his talk about the work-life balance. Friends, as doctors, to become a specialist, we almost spend 30 years of our life when majority of our colleagues are already having children and having a nice family and already have their car and building and so many things. We have a RDS course of 4.5 years of MBBS, then 1 year of internship, additional 1 or 2 years for NEET preparation for the exams. Once you get the seat, another 3 years for the post-graduation. Then once getting a MD or MS is not sufficient at present, leading to spending another 3-4 years to get a super specialty training like MCH or DM, to making us very stressed just for the time we are getting the degree and coming out in the practice at the age of around 30 to 35. So we had to settle after this time, and that gives a lot of problem to the doctors and stress to the doctor, and he wants to have a good life. So he starts working 24/7 because there are so many things he has lost in his prime of his life in the 20s and early 30s. So I would like to inform Mr. Suresh Srinivasan that the average lifespan of doctor, not in India, but all over the world, it's 10 years less than the general population. If the general population lifespan is 70 years, doctors will be around 11 years on an average lives less in that country. But it's not just in India, it's in USA, it's Australia, in every place. Probably this is because of the burnout the doctors undergo too early in their life, and probably they are stressed out in the day-to-day practice. That could be the reason. And just I was hearing Sister Shivani is talking, we as doctors imbibe the patient's negative thoughts and thoughts. That could be also the one of the reason why we live little shorter. But anyway, I would like our speaker to talk about the work-life balance and also how to be enthusiastic so that we will all be charged and we will be thanking you in our whole entire life for the good teachings you are going to give through your discourse. Thank you very much. Over to you, and I declare this session open for deliberations. Okay, thank you so much, sir. Now I would like to invite our wonderful speaker, for whom we are so much waiting for this wonderful session. I would like to invite, inform you all that he is none other than Mr. Suresh Srinivasan. He has 38 years of experience, 20 years in sales, 18 years in training, was number one trainer in the world from Dale Carnegie Training for Leadership Training. He's a superior and master's trainer, currently the CEO of Potentia Growth Services Private Limited. And as we all know, his secret is enthusiasm. So it's over to you, Suresh Srinivasan, sir. We'd like to hear from you now. Thank you very much, Dr. Ashwini, Dr. Shiv Shankar, Dr. Saraf Saab. Thank you. Shamsul Saab, Ashwini Saab, kya hai na? Mera session thoda interactive hota hai. To main ek tarfa nahi baat karta. Theek hai? So I will start with a very nice story, Ashwini. Ek baar na, ek aadmi हाथ में कॉफी रख के पी रहा था अश्विनी जी हाथ में कॉफी रख के ऐसे पी रहा था पीछे से कोई आया उसको
और अंदर धक्का मार दिया, और जब धक्का मारा तो उसके कप के अंदर जितना भी कॉफी था वो पूरा बाहर आके गिर गया। तो डॉक्टर अश्विनी आपसे एक प्रश्न है मेरे को, कप के अंदर से कॉफी बाहर क्यों गिरा? कप सर स्टेबल नहीं था, अनस्टेबल था कोई। ठीक है, स्टेबल नहीं था। विक्रम, डॉक्टर विक्रम आपको क्या लगता है कप से कॉफी क्यों बाहर गिरा? मधुसूदन सर आप भी आंसर दे सकते हो, शमशुल सर आप भी दे सकते हो, ठीक है ना। हाँ सर आपको क्या लगता है कप से कॉफी बाहर क्यों गिरा? बैलेंस नहीं था। बैलेंस नहीं था, किसी ने पीछे से आके धक्का मार दिया, बराबर है ना अश्विनी साहब? यस सर। आपका आंसर गलत है, आपका आंसर सबका गलत है। पता है क्यों? कप के अंदर से कॉफी इसलिए गिरा क्योंकि कप के अंदर कॉफी था। अगर कप के अंदर चाय होता तो चाय गिरता, कप के अंदर दूध होता तो दूध गिरता। तो मेरा कहने का मतलब है सर, एक्सटर्नल फैक्टर्स विल ओनली पुश यू। बाहर से लोग धक्का मारेंगे, पेशेंट धक्का मारेगा, अगर नौकरी करा तो बॉस धक्का मारेगा, शादी हुआ तो पति धक्का मारेगा, बीवी धक्का मारेगा, सब धक्का मारेंगे, बट हमारे अंदर जो है ना वही तो बाहर निकलेगा ना डॉक्टर साहब। तो पिछले 2 साल में ये कोविड के टाइम पे बहुत जन बहुत कचरा अंदर डाला है माइंड के अंदर, बहुत कचरा गया है अंदर माइंड के अंदर, और इस कचरे के वजह से क्या हो गया, वर्क लाइफ हम लोग बैलेंस कर नहीं पा रहे हैं। तो आज का मेरा सेशन यही है डॉक्टर साहब, कचरा अंदर कैसे जाता है, कचरा को निकालने का कैसा, और अच्छा चीज अंदर कैसा डालने का। सुपर सेशन डॉक्टर साहब। यस सर। तो डॉक्टर साहब मेरे को बताओ कब से कॉफी क्यों गिरा? क्योंकि कॉफी अंदर था और करेक्ट, क्योंकि कप के अंदर कॉफी था। सो आइंस्टाइन हैड सेड एवरीथिंग इन लाइफ इज वाइब्रेशन, क्या बोले थे उन्होंने, एवरीथिंग इन लाइफ इज वाइब्रेशन। और उन्होंने यह भी बोला था जो भी चीज तुम्हारे जिंदगी में आता है उसका मूल कारण है आपका विचार का वाइब्रेशन। Everything that you attract in your life, क्या बोलते हैं? Everything that manifests in your life is there because it matches the vibration from your thoughts. इसका मतलब आप लोग तो डॉक्टर आप लोगों को भी जानते हैं। Any disease before it comes to body goes through the what? Mind. Hello? Any illness before it comes to body goes to mind. Correct ना डॉक्टर साहब? अगर हमने माइंड पे ही उसको रोक दिया तो बॉडी पे तो कभी आएगा नहीं। तो आई रिमेंबर आई सेंट यू ऑल द वीडियो क्लिपिंग ऑफ द हिमाचल प्रदेश, वो कहानी मैं वापस सुनाना चाहता हूँ। आपने देखा ना अश्विनी साहब वो हिमाचल प्रदेश वाला? देखा देखा, तो बट वापस एक बार दोहराना तो पड़ता है ना अपने स्टाइल में, अपने स्टाइल में दोहराना पड़ता है। विक्रम साहब हिमाचल प्रदेश गए थे, बीवी के साथ वापस आ रहा था, लड़के के साथ, बीवी बोलते चाय पीने का मन कर रहा है, चाय पीने को गए, चाय वाली अनपढ़ थी, बीवी बोलते चाय पीने का, चाय में मजा नहीं आया, औरत बोलती है मैडम मजा आता नहीं मजा लेना पड़ता है। सो लाइफ में ना मजा आता नहीं मजा लेना पड़ता है। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट अपना कॉन्सेप्ट ऑफ वर्क लाइफ क्या है यही मैं बता दूंगा पहले आपको, बिकॉज देन योर कॉन्सेप्ट इटसेल्फ इज रॉन्ग देन एवरीथिंग इज रॉन्ग ना डॉक्टर साहब। तो आज मैं आपको डिफरेंट ट्रिप में ले जाऊंगा ना। देर आर 3 ways टू लर्न, लर्निंग थ्रू लिसनिंग, लर्निंग थ्रू ऑब्जर्वेशन एंड लर्निंग थ्रू एक्सपीरियंस। डॉक्टर साहब अश्विनी साहब which is the easiest way to learn? Learning by observation. Correct. Observation. I think listening is easier. The easiest is listening. Yes or no? For example, COVID के time पे mask पहनने का, हैं, हाथ धोने का, social distancing करने का, vaccination लेने का, listening. TV में बोलता है, radio में बोलता है. Agree? That is listening. बट सम पीपल डोंट लर्न लाइक दैट ना। बाजू वाले को कोविड आ गया, उसने 3 लाख रुपया खर्चा किया हॉस्पिटल में, आके बोला मैं 3 लाख का उधर, अरे फिर मैं तो मास्क पहनेगा, दैट इज ऑब्जर्वेशन दूसरे को देखे। बट देर आर सम पीपल हु आर हाईली एक्सपीरियंस ओरिएंटेड पीपल, बोलता है नहीं
मुझे कुछ होने वाला नहीं है यार, मैं तो बहुत स्ट्रांग हूं। उनको कोविड आएगा, हॉस्पिटल में जाएगा, 3 लाख खर्चा करेगा, फिर बोलेगा आज के बाद मैं मास्क पहनेगा। सो लिसनिंग इज द इजिएस्ट वे। तो मेरा 39 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस अराउंड द वर्ल्ड, आई हैव ट्रेन्ड ऑल द टॉप डॉक्टर्स इन द वर्ल्ड इन पेरिस। यही प्रोग्राम डॉक्टर साहब, अश्विनी साहब, आई हैव ट्रेन्ड ऑल टॉप डॉक्टर्स इन पेरिस। आई एंड माय वाइफ हैड गॉन देयर टू कंडक्ट दिस प्रोग्राम। द पॉइंट इज, मेरा जो 39 इयर्स का एक्सपीरियंस है, एनर्जी, एंथुजियाज्म, पैशन, इसके बारे में मैं आज को बताने वाला हूं। मर्जी आपकी है, आपको इंप्लीमेंट करना है तो करो, नहीं करना है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि जैक वेल्च ने बोला था, द इजिएस्ट वे टू सक्सीड इन लाइफ, कॉपी शेमलेसली, इंप्लीमेंट सीमलेसली। क्या बोले? कॉपी शेमलेसली, इंप्लीमेंट सीमलेसली। इसका मतलब कोई भी इंसान कोई अच्छा चीज कर रहा है, अकल से नकल करो। कंट्रोल सी, कंट्रोल वी। तो जितने भी जन मुझे अभी देख सकते हैं ना, अपने हाथ को ताली मारने के पोजिशन में रखो ऐसे। चलो चलो, विक्रांत डॉक्टर सर, मधुसूदन सर, सराफ सर, हाँ, अश्विनी सर, बाकी शमशुल सर, अनिरुद्ध, आलोक कुमार, अक्षय, हाँ, हाथ को ताली मारने के पोजिशन में ऐसे रखो, ठीक है। अब मेरा इंस्ट्रक्शन फॉलो करना है आपको, ठीक है ना। जब मैं चार बोलेगा आपको ताली मारना है, 1 2 3। अभिषेक जी, मैंने क्या बोला था? चार नहीं बोला था। हाँ, क्या बोला? 3 बोला था। अब मैंने तो 4 बोला नहीं ना आपको? नहीं बोला, ताली मारने को। चालू 4 तो बोला नहीं अभिषेक जी, फिर भी आपने ताली मारा। सर बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मैं आपको बता रहा हूं। क्योंकि हमने ताली मारा, क्यों पता है? क्योंकि मैंने ताली मारा। जब आपने मुझे देखा कि ये सुरेश ने ताली मारा, तो ऑटोमेटिकली आपका हाथ भी ताली मारा। इसमें सबसे बड़ा सबक है, लर्निंग है। पीपल विल नॉट डू व्हाट यू टेल देम टू डू, दे विल ऑलवेज डू व्हाट यू डू। लोग वही करेंगे जो आप करते हो, ना कि आप बोलते हो। आजकल बहुत सारे माँ बाप बोलते हैं, बच्चे लोग टीवी देख के बिगड़ते। अगर टीवी देख के बच्चे बिगड़ते थे, हम कितने डॉक्टर लोग ने कितनी बार रामायण देखा है, राम बना कोई। सर, इफ यू रेस्पेक्ट योर मदर, सिस्टर, डॉटर एंड वाइफ एट होम, तुम्हारा लड़का जब रोड में जाएगा तो लड़की का छेड़छाड़ नहीं करेगा। बात लड़की की ड्रेस की नहीं है, बात हमारी संस्कार की है। So, आज के बाद हम, आई विल टीच यू हाउ टू फुल टाइम, हेलो, फुल टाइम टू, सब लोग उंगली रखो ऐसे, हाँ उमेश सर हाथ रखो ऐसे। आज के बाद चिल मारने का, क्या मारने का? चिल, एंजॉय करने का बॉस, एंजॉय। आई एम टेलिंग यू, यू नीड टू बिल्ड अ ब्रांड। आई कांट डू द प्रोग्राम लाइक दिस ना, सराफ साहब, डॉक्टर साहब, मैं ऐसे प्रोग्राम नहीं कर सकता ना। गुड इवनिंग एवरीबॉडी, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट मैं एस एन शराफ सर को, अश्विनी को, मधुसूदन सर को धन्यवाद कहना चाहता हूं कि आपने मुझे ये मौका दिया आज सेशन करने के लिए। आज मैं लाइफ में अगर मैं ऐसे बात करूंगा तो इमीडिएटली अश्विनी सर बोले, अरे यार मोहिता मैडम आप किसको लेके आए, इसमें तो एनर्जी नहीं है, एंथुसियाज्म नहीं है। सो अश्विनी सर, इफ यू वॉन्ट पीपल टू बी नाइस टू यू, यू बी नाइस टू पीपल। You want people to be kind to you, you be kind to people, क्योंकि लोग वही करते हैं जो आप करते हो ना। अगर आप एनर्जी के साथ नहीं रहोगे तो how can you expect people around you to have energy? Right. तो मेरे ना लड़का यूएस में है, तो उसने मेरे को, बहुत सारे जनों के पास बच्चे होंगे ना घर पे, डॉक्टर साहब, है ना, तो माँ बाप को एक बड़ा टेंशन रहता है, बच्चे को सही क्या है और गलत क्या है कैसे बताऊं, बराबर है? बच्चे को सही क्या है गलत क्या है क्या बताऊं? तो मेरा लड़के ने बोला, डैडी यू टेल ऑल द पेरेंट्स टू टेल देयर चिल्ड्रन, जो चीज तुम अपने मां बाप से आके ओपनली डिस्कस नहीं करते सकते हो वो गलत है। सॉल्यूशन सॉल्व, अश्विनी सर, यू हैव टू ओनली टेल योर चाइल्ड वन थिंग, जो मम्मी डैडी को तू आके डायरेक्टली बात नहीं कर सकता वो गलत है, काम खत्म, राइट।
राइट, हर इंसान हार्दिक पांड्या तो नहीं होता ना। समझ रहे ना मेरी बात, क्या बोला अश्विनी सर? मैं किसी किसी ने वो टीवी देखा होगा तो समझा होगा कि मैं क्या बोला। सर कहने का मतलब है लाइफ बहुत सिंपल है सर, प्रॉब्लम हमारा क्या है ना, कॉन्सेप्ट रॉन्ग है अपना। क्या रॉन्ग है? कॉन्सेप्ट्स आर रॉन्ग, क्योंकि हम लोग को गलत पट्टी पढ़ा के किया है बचपन से, गलत पट्टी पढ़ा के अपना माइंड में गलत चीज बैठ गया है। एंड टुडे आई विल ट्राई टू टेल यू व्हाट इज रॉन्ग इन दिस प्रॉब्लम, व्हाट इज रॉन्ग। ठीक है ना अश्विनी सर? अश्विनी सर आप रनिंग रेस में कभी भागे हैं क्या? नहीं सर, मेरा एक्सपीरियंस लाइफ में बचपन में स्कूल में डेफिनेटली सर, स्कूल वगैरह आ गए ना। चलो वेरी गुड। तो मेरा प्रश्न आपसे एक सिंपल है, व्हेन कैन यू विन इन अ रनिंग रेस? रनिंग फास्टेस्ट। मधुसूदन सर आपको क्या लगता है व्हेन कैन यू विन इन अ रनिंग रेस? सिंपल क्वेश्चन पूछता हूं मैं अश्विनी सर। उमेश सर, डॉक्टर उमेश, व्हेन कैन यू विन इन अ रनिंग रेस? रनिंग रेस में कब जीत सकते हो? अनम्यूट कर लो अपने आप को डॉक्टर साहब, अनम्यूट कर लो। कॉन्फिडेंस रहने पर सर, कॉन्फिडेंस से ही विजय हासिल होती है। वेरी गुड डॉक्टर एस एन सर, साहब आपको क्या लगता है रनिंग रेस में कब जीत सकते हैं? अनम्यूट कर लो सर, अनम्यूट कर लो। पूरी एनर्जी लगा दो तभी जीत सकते हो। वेरी गुड शमशुल डॉक्टर, आपको क्या लगता है? शमशुल सर, डॉक्टर होड़ा, ठीक है चलो। आलोक जी आप कुछ बोल रहे हैं? वेरी इंटरेस्टिंग अश्विनी, हाँ बोलो। आलोक सर रनिंग रेस में कब जीत सकते हैं? उनका है सो अश्विनी सर इज वेरी इंटरेस्टिंग। आपने क्या बोला डॉक्टर अश्विनी सर, क्या बोला आपने? रनिंग फास्टेस्ट। रनिंग फास्टेस्ट। सराफ सर क्या बोला? डॉक्टर सर एस एन साहब कर दो उसमें पूरी एनर्जी। वेरी इंटरेस्टिंग, आई विल गिव यू द आंसर टू दिस। अगेन ऑल ऑफ यू आर रॉन्ग, अगेन ऑल ऑफ यू आर रॉन्ग। यू कैन विन इन अ रनिंग रेस ओनली व्हेन यू हैव अ फिनिश लाइन। हेलो, व्हेन यू डोंट हैव अ फिनिश लाइन यू कैन नेवर विन। समझ रहे भाई अश्विनी साहब? यस सर, यस सर। एंड इफ यू कैन नॉट विन विच मींस यू कैन नेवर लूज। तो आपके लाइफ में वर्क लाइफ बैलेंस इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि तुम ऐसे रेस में भाग रहे हो जो कभी खत्म होने वाला नहीं है। ओ ओ प्रॉब्लम नो अश्विनी सर? यस सर। यू सी द प्रॉब्लम विच वी हैव क्रिएटेड, यू आर थिंकिंग रनिंग फास्टेस्ट। इवन इफ यू रन फास्ट यू कैन नेवर विन अश्विनी सर, क्योंकि फिनिश लाइन दो। लेट्स टेक हाउ इट गोज। 12th स्टैंडर्ड में थे अश्विनी सर, क्या बोले अश्विनी सर ने? एक MBBS का सीट मिल जाए ना उसके बाद तो मुझे, हाँ बोलो, लाइफ सेट है, कुछ नहीं चाहिए। बोला था अश्विनी साहब, बोला था MBBS खत्म होने के बाद एक साल एक अच्छे हॉस्पिटल में इंटर्नशिप मिल जाए ना उसके बाद मुझे कुछ नहीं चाहिए। इंटर्नशिप हो गया, अभी पोस्ट ग्रेजुएशन लंदन में जाके करके आऊंगा ना उसके बाद। अश्विनी सर आप समझ रहे हैं? मैं स्लो इसलिए कर रहा हूं बिकॉज आई टेल यू वेयर द प्रॉब्लम इज थिंग। यू कैन नेवर हैव वर्क लाइफ बैलेंस व्हेन योर कॉन्सेप्ट्स आर रॉन्ग। एमएस करके आया डॉक्टर, एक छोटा सा 10-bedroom हॉस्पिटल चालू करो ना उसके बाद कोई नहीं रोक सकता। 10 के बाद 100, 100 के बाद 200, एंड इन द परसूट ऑफ चेंजिंग रनिंग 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 हम लाइफ को भूल गए अश्विनी साहब। साहब समझ रहे हैं अश्विनी साहब मेरा प्रॉब्लम किधर से चालू हो रहा है? प्रॉब्लम यहीं से चालू हो रहा है।
यही से प्रॉब्लम चालू हो गया है. यू आर रनिंग इन अ रेस. इट इज लाइक दिस. डॉक्टर उमेश इज ऑल्सो जंपिंग. डॉक्टर अश्विनी इज ऑल्सो जंपिंग. Nobody is touching the ceiling, but Ashwini is happy, he jumped more than us. Umesh. Aap samajh rahe meri baat? Aap samajh rahe Ashwini meri kya baat ho rahi hai? Yes sir, samajh. To main kya bol raha hu Ashwini sahab? Hum log ka problem kya hai na? Running race hum log, we want to become successful. Life mein success naam ka koi cheez hota nahi. First, let's get that concept clear. So Dr. Ashwini, what is zero? What is zero? Agar kisi ne bola zero, what comes to your mind? What is zero? Nothing. Nothing, zero. Zero is nothing, na? Right. Correct, zero is nothing. What is infinity? Everything. No. Infinity is too big, yes or no? Yes. My question to you, Ashwini, is very simple. Is zero and infinity the same? Quite opposite. Then are they the same? No. They are not the same. Madhusudan sir, secretary sir, is zero and infinity the same? Umesh sir, आप unmute करके बोलो यार. Umesh sir, doctor sir, unmute कर लो अपने आप को. It's not same sir. It is not. It's not the same. Yes, it's very quite good. When your concepts are wrong, everything is wrong. Anyayo, Ashwini. You see the problem. First, you are running in a race which had got no finish line. Right? First problem, first mistake you made was cup ke andar se coffee tha, isliye gira. First mistake. Second mistake, I asked you, when will you be in the running race? You said if you run faster and all, but there is no finish line. Third is again a mistake. Now when Kareena Kapoor says her waist is zero, does it mean zero size bolti hai? Does it mean nothing? No. It means too small. Zero means too small. Infinite means too big. Get the concept clear, Ashwini sir. Zero yes, means too small. Infinite means too big. So for a farmer who can count up to 20, what is 21? It's infinity for him. Exactly. It is infinity for him. Because he can't count beyond 20. Are you getting Ashwini, sir? Yes, sir. Definitely. So when I asked you whether zero and infinite are the same, you said both are opposite. Correct? Now right. I will prove to you zero and infinite are the same. Sir, I will prove to you, Dr. Ashwini, that because once you know this concept, then work-life balance will automatically happen. Okay. आप समझ रहे हैं अश्विनी डॉक्टर साहब? अभी अभी आप रनिंग रेस में बॉम्बे टू विल कम टू दैट लेटर. नाउ द डायमीटर ऑफ द अर्थ अश्विनी सर विस अ विस कंपेयर टू द डिस्टेंस बिटवीन द अर्थ एंड द सन इज व्हाट? फ्रैक्शन ऑफ इट. जीरो. जीरो. टू स्मॉल. टू स्मॉल. जीरो इज नॉट नथिंग. जीरो इज टू स्मॉल. यस और नो? राइट. सो द डायमीटर ऑफ द अर्थ compared to the distance between the earth and sun is zero. Right. Very good. A grain of rice, the diameter of the earth compared to the grain of rice is what? Again, too big. It's infinity. Infinite. Infinite. Yeah. Hello? Yes. Now you see the problem. The diameter, when you compare it between the distance between the earth and the sun is zero. Right. The same diameter when you compare it to the grain of rice is infinite. Right. So zero and infinite are the same. It depends aap kiske saath usko compare kar rahe ho. Aap samajh rahe doctor saab? Yes sir. Hum log jeetna chahte hain. Hum already jeet chuke hain. Agar peeche dekho to. Getting what I'm saying, Ashwini doctor sir? Yes, I'm talking to you because I need to talk to somebody. I don't want to talk to a blank screen. That's why I'm talking to you. That's okay. No offense, man. Yes, sir. No, sir. Are you getting where I'm coming from? Yeah, very well. So, Ashwini, are you a rich man and a poor man? Yeah, both at the same time. Yes! Ashwini, sir, you are rich and poor at the same time. You know how? If you compare yourself to somebody who's staying in the hut, man, Ashwini is rich.
If you compare yourself to Mukesh Ambani, you are poor. So you are rich and poor at the same time, but you want to become rich when you are already rich. Hello? You want to become successful when you are already successful. And that is why you are not able to maintain work-life balance, because you want to win in a race which has got no finish line. फिनिश लाइन ही नहीं है ना अश्विनी सर, तू कितना भागोगे? 1000 बेड का हॉस्पिटल बनाओगे, उसके बाद? सही बात, उसके बाद बोलोगे बस हो गया? बोलोगे बस हो गया अश्विनी सर? नहीं, फिर नेक्स्ट टारगेट? नहीं, फिर 2000 बेड, फिर 5000 बेड, ऐसे कर करके बीवी बोलती है काम कर अश्विनी, डॉक्टर हॉस्पिटल में एक छोटा रूम ले ले, तू रात को उधर ही सो जा, घर पे मत आना. Ashwini sir, learn to enjoy your life. No, the coffee is your family, friends and health. Hello, the family, the life is family, friends and health. No, hum wo family, friends and health ko chhod ke aise race mein bhag rahe hain jis pe koi ant nahi hai. Ashwini sahab, तो वर्क लाइफ बैलेंस में कितना भी पट्टी पढ़ाऊं, कॉन्सेप्ट रॉन्ग रहेगा तो तुम कुछ होने वाला नहीं है. इट इज अ फार्स, इट्स अ फार्स. सो अश्विनी साहब, हमारा प्रॉब्लम क्या है ना, हम लोग गाड़ी चला रहे हैं. नाउ गाड़ी चलाते हैं, अगर रेयर व्यू मिरर निकाल दिया तो क्या होगा डॉक्टर अश्विनी? पीछे दिखेगा नहीं. करेक्ट. सो पीछे दिखेगा नहीं तो यू आर ऑलवेज लुकिंग इन द फ्रंट, राइट? तो आगे वाले गाड़ी को ओवरटेक करने के बाद व्हाट इज योर पोजीशन? Last, because you can't see behind, no? Right. Ashwini sir, आगे 1000 गाड़ियां है. आगे वाली को गाड़ी को ओवरटेक करने के बाद you'll still be unhappy. Why? पीछे दिख नहीं रहा. पीछे दिख नहीं रहा है तो आगे तो हर गाड़ी ओवरटेक कर रहे, एक और गाड़ी रहने वाले आगे. Agreed? तो लाइफ लॉन्ग दुखी आत्मा की तरह ही रहने वाले हो आप. तो डॉक्टर अश्विनी साहब, मेरा आपका वेरी सिंपल रिक्वेस्ट है सब डॉक्टर के लिए, एक आध बार पीछे देखो, तुम्हारी जिंदगी कैसी थी, आज तुम्हारी जिंदगी कैसी है, विल गेट योर स्माइल ऑन योर फेस. बट यू शुड बी एम्बिशियस टू मेक 1000 बेड हॉस्पिटल. हेलो, लुकिंग बिहाइंड गिव्स यू कंटेनमेंट, लुकिंग अहेड गिव्स यू एम्बिशन. Only when you have ambition with contentment, you'll maintain work-life balance. समझ रहे डॉक्टर साहब मैं क्या बोल रहा हूं आपको? मैं नहीं बोल रहा हूं बड़ा हॉस्पिटल मत करो सारा साहब, आपका बड़ा ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल है ना, वो और डबल बड़ा बने, ये मेरा ऊपर वाले से दुआ है. बड़ा बनाओ, 1000 का, 2000 का बनाओ, बट एक आध बार पीछे देखो ना. Ashwini, when you look behind, there are 10,000 cars behind you, no? When you see 10,000 cars behind you, you'll say, अरे बाबा, मेरा गाड़ी कितना आगे है. हाँ, आगे तो जाना है अपने को. हमारा प्रॉब्लम है ना अश्विनी, हमने अपना लाइफ का कंट्रोल बाजू वाले के हाथ में दे दिया है. The neighbor decides whether Ashwini should be happy or not. Neighbor purchased a Honda City. Ashwini doctor says, मुझे भी Honda City खरीदना है. भागो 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 भागो. As soon as you buy Honda City, neighbor says, अयो यो अश्विनी ने Honda City खरीदा, हम लोग BMW खरीदेंगे. फिर भागो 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 भागो. अश्विनी ने BMW खरीदा, बाजू वाले ने Rolls Royce खरीदा. अरे अश्विनी डॉक्टर साहब, purpose of the car is to take you from location A to location B. It doesn't matter which car you are going in. और कितना भी गाड़ी बदलो, बीवी तो वही रहने वाली है, पति तो वही रहने वाला है, उसमें तो कोई बदलाव आने वाला नहीं. आई एम नॉट सेइंग डॉक्टर अश्विनी डोंट बाय अ BMW. बाय अ BMW बिकॉज यू वांट इट. नेवर प्रूव, ऑलवेज इंप्रूव. क्या बोला मैंने? नेवर प्रूव. किसी को कुछ बताने की जरूरत नहीं अश्विनी, तुम कितना बड़े आदमी है, बड़ा छोटा रिलेटिव है ना. हेलो, बिहार ऑर्थोपेडिक एसोसिएशन में सबसे बड़ा आदमी डॉक्टर एस एन सर आप, यस नो? एग्जैक्टली. वही ऑल इंडिया एसोसिएशन में शिवशंकर बड़ा आदमी, यस सर. वैसे शिव तो ऐसा देख, वर्ल्ड में शिवशंकर आदमी छोटा,
तो यार आप संपल हो हर आदमी इफ यू वांट टू लुक हैंडसम अश्विनी साहब बी विद अगली पीपल इफ यू स्टैंड विद हैंडसम पीपल यू लुक अगली बराबर है yes, sir. Yes. तो मेरे को ना डॉक्टर एस एन सराफ यहाँ पे एक बहुत अच्छा गाना याद आता है गाऊ मैं गाऊ गाऊ मैं गाऊ सर सराफ साहब गाऊ ये गाना बहुत अच्छा है मैं क्या बोल रहा हूं ना बिहार में जब आप गाड़ी में कहीं जा रहे हो ना अश्विनी साहब अगर रास्ते में वाटरफॉल दिखाना गाड़ी रोको गाड़ी से उतरो एंजॉय द वाटरफॉल क्यों बाकी गाड़ी लोग सब ओवरटेक कर रहे हैं क्यों क्योंकि उन्होंने मेरा प्रोग्राम अटेंड नहीं किया ना सर एंजॉय द जर्नी ऑफ लाइफ नो देयर इज समथिंग कॉल्ड लाइफ यस और नो There is something called family. There is something called health. There is something called friends. Spend that time there, na. Because end of the day, सब लोग अपने पेट पे हाथ रखो. पेट पे हाथ रखो ऐसे. और एक बार पेट घुमाओ. बोलो. एक इंसान. बोलो डॉक्टर अश्विनी. एक इंसान. एक इंसान. एक इंसान. दिन में. दिन में. 400 ग्राम के ऊपर. 400 ग्राम के ऊपर. खा नहीं सकता. खा नहीं सकता. ये भेजे में बिठाओ और ये भेजे में बैठ गया ना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया अश्विनी साहब अगर 1000 बेड का हॉस्पिटल भी रहेगा खाएगा कितना 400 ग्राम 400 ग्राम एक बेड का हॉस्पिटल रहेगा तो खाएगा कितना 400 ग्राम तो 400 ग्राम तो खाना है अरे पैसा बढ़ाएगा बनाने का नहीं बोल रहा वो आएगा तो प्लेट बदलेगा अश्विनी साहब हम लोग प्लेट बदलने के चक्कर में फैमिली फ्रेंड्स और हेल्थ की बैंड बजा के छोड़ मुकेश अंबानी ऑल्सो इट्स 400 ग्राम्स ओनली सर हेलो ही ऑल्सो इट्स 400 ओनली थिंग 26 माले में बैठ के 400 ग्राम खा रहा है हम लोग पटना में बैठ के 400 ग्राम खा रहा है इतना ही फर्क पड़ा ना अश्विनी साहब एंजॉय योर लाइफ डू योर जॉब हैप्पीली मेरे पिताजी मेरे को एक बार बोला डॉक्टर सराफ साहब डॉक्टर एस एन सराफ साहब मेरे पिताजी ने मेरे को बोला अगर तुमको रोज मन में आता है ना आज भी काम को जाना है आज भी पेशेंट को देखना है अय्यो ये फीलिंग आया ना सॉल्यूशन है बंद करो अपना मेडिसिन डोंट डू योर जॉब अनहैप्पीली डॉक्टर अश्विनी सर मेरी बीवी मेरे को पूछती है सुरेश श्रीनिवासन 19 साल से तू यही पापड़ पेल रहा है यही कहानी सुना रहा है तेरे को बोर नहीं होता है क्या तो मैं मेरी बीवी को बोलता मेरे को दूसरा कुछ काम नहीं आता है ना हेलो व्हाट अदर वर्क डू यू नो डॉक्टर अश्विनी अपार्ट फ्रॉम ऑर्थोपेडिक नथिंग यू डोंट नो लॉ यू डोंट नो हाउ टू फ्लाई एरोप्लेन यू डोंट नो टू कुक फॉर 1000 पीपल यू डोंट नो सेल्स यू डोंट नो अकाउंट्स एक ही चीज आपका अच्छा मालूम है ना अश्विनी सर यस सर तो हैप्पीली करो ना रो रो के करके कोई फायदा नहीं है नहीं पसंद आया जय राम जी की निकल जाओ भाई नो पॉइंट नो तो ये गाना याद रखना लाइफ में अश्विनी सर ये गाना मुझे बहुत पसंद है यार क्या है पता है कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना छोड़ो बेकार की बातों में कहीं न जाए रहना कुछ तो लोग कहेंगे अरे अपना जिंदगी जियो अश्विन साहब अपना जिंदगी जियो यार बाजू वाले ने BMW खरीदा उसको बोलो सर कंग्रेचुलेशन आई एम सो हैप्पी आपने BMW खरीदा सर उसके गाड़ी में दो राउंड मार के आओ सपना पूरा गाड़ी खरीदने की कोई जरूरत नहीं है अश्विनी साहब बिकॉज 400 ग्राम्स यू विल ईट दैट्स ऑल एंजॉय द जर्नी इन द कॉर्प इन योर हॉस्पिटल यू आर स्ट्रेसिंग आउट बिकॉज यू आर वॉन्टिंग टू विन अश्विनी यू आर नॉट हैविंग वर्क लाइफ बैलेंस बिकॉज यू वॉन्ट टू प्रूव टू पीपल देख मैंने क्या किया 200 बेड का हॉस्पिटल लगाया अरे एस एन सराफ का तो 500 बेड का है तुमने तीर मारा अगर एस एन सराफ बोले मेरे पास 500 है मैं बोले क्या टिप तोड़ मारा मेरे को एक डॉक्टर है जिसने 1000 बेड लगाया
यही होने वाला लाइफ में अश्विनी साहब, लाइफ में रनिंग रेस में ना, लाइफ इज अ मैराथन रेस, इट्स नॉट अ 100 मीटर रेस. लाइफ इज अ मैराथन रेस, नॉट अ 100 मीटर रेस. मैराथन रेस में थक गया ना अश्विनी जी, थोड़ा टाइम रिलैक्स करने का, थोड़ा रिलैक्स करने का यार, करो रिलैक्स. बाकी सब भाग रहे भागने दो. 400 ग्राम, कितना? 400 ग्राम. इसके ऊपर अंदर जाने वाला नहीं है. प्लेट बदलेगा, प्लास्टिक प्लेट, गोल्डन प्लेट, डायमंड प्लेट, है यही होगा. अमेरिका जाके चाय पी के आएगा, यही करेगा ना अश्विनी साहब. आप रियलाइजेशन, फैमिली, फ्रेंड्स एंड हेल्थ आर फर्स्ट. सर, गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग एवरीबॉडी? सो संस्कृत में दो शब्द है, परा एंड अपारा. क्या बोला मैं? परा एंड अपारा. परा इज हायर, अपारा इज लोअर. ठीक है, तो 400 ग्राम के लिए ज्यादा पैसा तो नहीं लगता ना अश्विनी साहब? नहीं, करेक्ट. नाउ देयर इज अ प्रॉब्लम. अभी मैं तुमको बोलता हूं अपना लपड़ा किधर चालू होता है. लाइफ में जब कॉन्सेप्ट गलत होता है क्या होता है? हेलो, जब कॉन्सेप्ट गलत होता है तो क्या होता है अश्विनी साहब? करेक्ट. अभी पैसा क्यों चाहिए मेरे को? पैसा क्यों चाहिए? आई नीड मनी टू बाय एन आईफोन. करेक्ट अश्विनी सर? राइट. मनी बाय इटसेल्फ इज नो यूज, पैसे से कुछ करना पड़ेगा ना आपको. हेलो, यस सर. तो ये आईफोन खरीदा ना, आप नोटिस करो अश्विनी साहब, जब भी आईफोन खरीदते ना, जो भी आईफोन खरीदते ना, जब भी बात करेगा लोगों से ना, हाथ हिला हिला के बात करेगा. कल मैं आता हूं, कल मैं मीटिंग करता हूं, कल मैं, हाथ हिला के बात करेगा. क्यों? वो सबको दिखाना चाहता है मेरे पास आईफोन है, तुम्हारे पास क्या है? मां. और ये आईफोन देता है उनको हैप्पीनेस. बराबर है अश्विनी? राइट. आई वॉन्ट मनी टू बाय अ होम. हेलो, और स्टार्ट अ हॉस्पिटल. करेक्ट. हॉस्पिटल ज्वाइन करके बोलते चलो सब लोग मेरे हॉस्पिटल में आओ, इनॉग्रेशन के लिए आओ आओ आओ, बुलाते सबको. आया ना? yes. इससे क्या मिलता है? हैप्पीनेस मिलता है. बराबर है? आई वॉन्ट मनी टू बाय अ कार टू मेक मी फील happy. I want money to go on a world tour, America, Singapore, Bangkok, WhatsApp or Facebook में photo डाल के like करो, make you feel happy. I want money to give good education to my children, makes me feel happy. I want medical facilities my father and mother to make me feel happy. I want promotion if I'm working, make me feel happy. I want appreciation. Saying, Ashwini saab, kya kaam kya yaar, kya biyaar, orthopedic association mein tumne kya kaam kya, super happy. Yes or no? Yes. So, mujhe batao, Madhusudan sir, hum sabka lakshya kya hai life mein? Sabka lakshya, jitne bhi doctor hai, jitne bhi world mein insaan hai, unka lakshya kya hai Ashwini sir? Happy rana. To be happy? Hello, yes or no? Right. Jitne bhi jane, unka happiness hi chahiye, barabar hai? Peace yes. and happiness. Correct. Everybody want peace and happiness, Madhusudan sir? Yes or no? No. No, they don't want peace and happiness? But it should be. Ye hona chahiye. Ye hona chahiye sabko, peace and happiness. Yehi chahiye na, main kya puchho? Yehi chahiye na aapko? Ji. Yehi chahiye. Barabar hai na, Ashwini sir? Yes, sir. Hum sab bhaag rahe iske liye na? Happiness ke liye? Yes, sir. Iske liye, yes or no? Yes. तो अश्विनी मेरा क्वेश्चन है, इसका मतलब इफ यू आर हैप्पी आपको भागने की जरूरत नहीं है. yes. सोचो मैं क्या बोल रहा हूं, प्लीज अंडरस्टैंड अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. डॉक्टर उमेश समझ रहे हैं मैं बात क्या बोल रहा हूं? यस यस यस. आपका लक्ष्य है हैप्पीनेस, यस और नो? यस. और हम लोग आज भाग रहे हैं टू गेट हैप्पीनेस. यस उमेश सर? यस यस. बट इसका मतलब अगर आप हैप्पी रहोगे तो भागने की जरूरत नहीं है. If I reach my destination, why do I need to run, Ashwini? नहीं समझ रहे आप. चलो एग्जाम्पल देता हूं. अश्विनी साहब लंच खाया आपने? यस सर खाया. क्या खाया था? चिकन खाया था. करेक्ट. सपोज आपने इतना चिकन खाया, मुंह खोलेगा तो चिकन का टंगड़ी बाहर दिखता है, ठीक है ना?
अगर मैं तुमको आइसक्रीम देंगे तो आप खाओगे? नहीं। कुल्फी दूंगा तो खाओगे? नहीं। बादाम हलवा? नहीं, कुछ भी नहीं। क्यों नहीं, क्यों नहीं? ऑलरेडी फुल है। एग्जैक्टली अगर पेट भरा हुआ भरा होगा, खाना रहे या ना रहे इससे आपको फर्क नहीं है? नहीं। यस। हेलो एवरीबॉडी, क्लियर? यस नो? यस। तो विच मींस अगर मैं हैप्पी रहूंगा वैसा रहे या नहीं रहे इससे फर्क नहीं पड़ता मेरे को। थिंक व्हाट आई एम सेइंग अश्विनी सर, वर्क लाइफ बैलेंस के लिए कॉन्सेप्ट समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका लक्ष्य क्या है अश्विनी सर? अभी तो हैप्पीनेस, टू बी हैप्पी। नहीं नहीं, एवरीबॉडी इज हैप्पी, यस और नो? यस सर। मनी, आईफोन, हॉस्पिटल, 100 बेड, 200 बेड इज टू मेक यू हैप्पी, यस और नो? राइट, यस। तो अगर हैप्पी रहूंगा बेड रहे ना रहे इससे फर्क नहीं पड़ता मेरे को। If I already reached my destination, Ashwini, do I need a vehicle? क्या हुआ डॉक्टर अश्विनी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बिकॉज आई वॉन्ट यू टू थिंक ऑन दिस सर। उमेश सर, आप समझ रहे मेरी बात? क्या हुआ अश्विनी? बोलो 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 बोलो, आई वॉन्ट यू टू से। और लोग कभी सर ओपिनियन समझना चाहेंगे इस बारे में, मतलब क्या मतलब सर आप सर अगर सिंपल है अश्विनी सर, अगर कल एकादशी है, ठीक है ना, खाने का नहीं कुछ, बराबर है? Yes. अगर एकादशी है और अगर खाने का नहीं है तो किचन में खाना बने या ना बने इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। Yes. क्योंकि आप तो खाने वाला नहीं है ना। Hmm. तो तुम नहीं खा रहे तो तुमको क्या प्रॉब्लम है किचन में खाना बने या ना बने, बराबर है? Right. उसी तरह अपना लाइफ में लक्ष्य क्या है? टू बी हैप्पी। अगर हैप्पी रहू तो व्हीकल रहे ना रहे इससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अश्विनी सर थोड़ा जो बोल रहे हैं बहुत सारे व्यूअर्स को यही भी लगता रहेगा, इसके लिए आई एम वेटिंग। क्या डाउट है आपको अश्विनी सर, बताओ? सर काम का पर्पस भी होता है सर, बहुत सारा काम। सर मैं काम की बात नहीं कर रहा हूं, मैं क्या बोल रहा हूं आपको, काम की बात ही नहीं कर रहा हूं मैं क्या बोल रहा हूं आपको, प्लीज अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग। आई नेवर सेड यू डोंट हैव टू वर्क। मैं क्या बोला आपको, अगर हैप्पी रहूं लेफ्ट में व्हीकल रहे ना रहे इससे फर्क नहीं पड़ता, यही मैं बोल रहा हूं। हेलो, नाउ लेट मी टेल यू अश्विनी सर वेयर इज द प्रॉब्लम। ये वर्क लाइफ बैलेंस का प्रॉब्लम कहां चालू होता है? हम जिसको हैप्पीनेस सोच रहे हैं वो हैप्पीनेस नहीं है, वो प्लेजर है। क्या है, क्या है अश्विनी सर? प्लेजर है। हम जिसे हैप्पीनेस सोच रहे हैं वो क्या है एक्चुअली? प्लेजर। एंड व्हाट इज द प्रॉब्लम विद प्लेजर अश्विनी? टेम्पररी, परमानेंट नहीं है। इसीलिए तो प्रॉब्लम चालू हो गया ना, हमको मिसअंडरस्टैंडिंग, लाइफ वर्क लाइफ बैलेंस नहीं आ रहा है, क्योंकि तुम जो सोच रहे तुमको हैप्पीनेस देने वाला था वो एक्चुअली हैप्पीनेस तुमको नहीं दे रहा है, वो तुमको क्या दे रहा है? टेम्पररी प्लेजर दे रहा है। इसीलिए 10 बेड हॉस्पिटल रखा, यू सेड आई एम सो हैप्पी दैट आई स्टार्टेड अ हॉस्पिटल विद 10 बेड्स, करेक्ट ना? 2 महीने के बाद 20 बेड्स करना चाहिए मेरे। हेलो, क्योंकि ऑल मेटीरियल थिंग्स, राइट इट डाउन अश्विनी सर, ऑल मेटीरियल थिंग्स विच कैन बी मेजर्ड विल गिव यू प्लेजर। क्या बोला अश्विनी सर? ठीक है सर, सब। एनीथिंग मेटीरियल विल गिव यू व्हाट? प्लेजर। प्लेजर, एनीथिंग विच कैनॉट बी मेजर्ड विल गिव यू हैप्पीनेस। हेलो, एंड व्हाट आर वी रनिंग आफ्टर? जो मेजरेबल मटेरियल थिंग्स, मेजरेबल मटेरियल थिंग्स। सो देयर इज अ लॉ, इफ यू आर परा अपारा विल ऑटोमेटिक, इफ यू आर हैप्पी यू विल गेट प्लेजर। हेलो, इफ यू आर हैप्पी द प्लेजर विल ऑटोमेटिकली कम, बट प्लेजर विल नॉट गिव यू हैप्पीनेस, इट्स नॉट वाइस वर्सा। हेलो, A is equal to B, but B is not equal to A. Ashwini, समझ रहे आप मेरे को? Yes, sir, समझ रहे हैं। I am not saying you don't buy a BMW. I am not saying don't make money. I am saying if you are happy, this side will automatically, it's like gravity. किसी भी चीज को ऊपर फेंकेगा तो नीचे आएगा, ये gravity है। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। So now let us look at para. Anything not measurable, Ashwini, I told you, right?
Right, here it is. Energy, enthusiasm, passion, empathy, care, love, understanding, compassion, respect, service, belief, trust, thinking about benefit, giving others, integrity and life, family, friends and health. Agar ye karoge, ye to automatically aayega na. Ashwini sir, aap jiske piche bhaag rahe ho, ye right side se nahi milne wala hai. Are you getting what I'm saying, Ashwini sir? Yes, sir. The problem with the right side, you have to work hard. But for the left side, it's very easy. Ashwini sir, samajh rahe hain, nahi samajh rahe, sir? Nahi sir, samajh rahe. Aap shaadi ho gayi, aap jitne bhi married men hain yahan pe, aur women hain, apna phone, apna mobile nikalo abhi quickly. Jitne bhi shaadi ho gayi, apna mobile nikalo jaldi, chalo, chalo, chalo. Jitne bhi jan shaadi ho gayi, apna mobile nikalo bahar. Madhusudan sir, mobile nikalo. Yes sir, mobile par hai sir. Mobile nikalo, acha theek hai, mobile pe. Ashwini, yes. Message bhejo apne biwi ko, I love you and I miss you. Sir. Ne bhejo, ne, Ashwini sir, bhejo. Ashwini sir, bhejo. Kyun main bol raha hu na? Ye act karne se happiness milta hai. Sir, your wife doesn't want a diamond necklace. She does not want you to take her on a world tour. She only wants you to give her 1 hour of undivided attention. Ek ghanta apne biwi ko mobile band karo, sab karke baith ke baat karo. Work-life balance ho gaya. Sir, work is quality, quantity. Life is quantity. Barobar hai? Only if you are happy at home, you can be happy in office. But if you are happy in office, you need not be happy at home. Hello? Ashwini sir, ek biwi ko message to bhejo, darling, I love you and I miss you. Aur uska reply dekho. Aur reply dekhne se aapko pata chalega ki aap kaun se side pe bhaag rahe ho, left side pe ya right side pe. Sir, which side is in your control, Dr. Ashwini? Left. Left side or right side? Left. What are we running after? Right. Stupid, no, we are. Life is para. Work is apara, yes or no? Yes. So yes. The word work-life balance itself is wrong. What should it be? Life-work balance. Exactly. Life-work balance. Because if life is there, work will automatically happen. No. Ashwini sir, it is so simple. Apna shift karo focus to remember ki race mein kabhi jeetne wala nahi hai. Din mein ek ghanta Ashwini saab. अपने फैमिली को दो और उसको बोलो चलो टीवी वाइट के देखते हैं एक घंटा डॉक्टर अश्विनी साहब कम ऑन आई नो एक घंटे में एक ऑपरेशन किया तो तुमको 2 लाख रुपया मिलेगा चलता है बट याद रखो वो 2 लाख में फिर 400 ही ग्राम खाएगा अश्विनी साहब तुम नाउ यू टेक अ कॉल यू वॉन्ट राइट साइड और लेफ्ट साइड आई एम ऑलवेज ऑन द लेफ्ट साइड इसीलिए देखो टाइम कितना हुआ वी स्टार्टेड द प्रोग्राम एट 8 o'clock यस नो Right. एक कलाक निकल गया मैं तो थका नहीं ना मैं तो 60 उम्र का है भाई क्यों पता है आई एंजॉय डूइंग व्हाट एवर आई एम डूइंग सो इफ अश्विनी यू एंजॉय योर प्रोफेशन केयरिंग फॉर योर पेशेंट एम्पथी लव अंडरस्टैंडिंग रिस्पेक्ट यू टेक केयर ऑफ देम नो 100 बेड का 200 बेड ऑटोमेटिकली हो जाएगा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है सर लेफ्ट में रहोगे ना राइट होगा पर अगर राइट पे रहेगा ना एथिक्स का लफड़ा आता है वहां पे अश्विनी सर एथिक्स कम्स व्हेन यू रन आफ्टर द राइट साइड आई विल कॉम्प्रोमाइज ऑन माय वैल्यूज एंड एथिक्स व्हेन आई एम फोकस्ड ऑन द राइट साइड अश्विनी साहब शिफ्ट योर फोकस फ्रॉम राइट साइड टू लेफ्ट साइड बिकॉज ऑन द लेफ्ट साइड यू गेट हैप्पीनेस ऑन द राइट साइड यू गेट प्लेजर नाउ अश्विनी यू वांट प्लेजर और हैप्पीनेस यस Happiness. तो happiness कहाँ पे आता है घर में आता है या बड़ा हॉस्पिटल बनाने में बड़ा हॉस्पिटल बनाए तो प्लेजर मिलेगा और कितना भी बड़ा हॉस्पिटल बनाए तो खाएगा कितना 400 अश्विनी साहब 2018 में इंडियन आइडल कौन जीता नहीं पता
2019 में फिल्म फेयर अवार्ड बेस्ट एक्ट्रेस किसको मिला? नहीं मिला. बेस्ट ऑर्थोपेडिक डॉक्टर इन द कंट्री 2017 किसको मिला? नहीं पता सर. नहीं पता. इंटरेस्टिंग ना. अश्विनी साहब कितना साल पहले आप स्कूल गए? 19-20 साल पहले सर. 20 साल पहले करेक्ट. तो अश्विनी स्कूल का एक टीचर का नाम याद है? हाँ सर. बताओ. काफी सारे सर. संजय मेहरा. एक तो बताओ. संजय मेहरा. इंटरेस्टिंग. इंटरेस्टिंग अश्विनी. इंटरेस्टिंग ना. फिल्म फेयर अवार्ड 2 साल पहले कौन जीता ये तुमको याद नहीं? इंडियन आइडल 3 साल पहले कौन जीता याद नहीं? 2000 में बेस्ट ऑर्थोपेडिक डॉक्टर द कंट्री कौन था ये याद नहीं? बट 20 साल पहले एक मेरा टीचर तुमको याद है. पता है क्यों? मेरा सा अश्विनी साहब वो मेरा टीचर ने आपके जिंदगी में बदलाव लाया. आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग? तो कहने का मतलब है अगर तुमने किसी भी पेशेंट का जिंदगी को अच्छा बनाया ना जिंदगी भर अश्विनी साहब तुम जब भी तुमको देखेगा साहब थैंक यू वेरी मच सर आपने मेरा जिंदगी बचाया. आप लोग वैसे प्रोफेशन में है ना अश्विनी साहब? आर यू गेटिंग वेयर आई एम कमिंग फ्रॉम अश्विनी सर? टुडे मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूं ना आज करने के बाद अगर आज के बाद उमेश बोलेगा ना डॉक्टर अरे बाबा 400 ग्राम है फैमिली फर्स्ट फिर ऑफिस ऑफिस तो बाद में आता रहेगा बिकॉज व्हेन यूर हैप्पी परफॉर्मेंस इंप्रूव्स. डॉक्टर साहब हम लोग का मिसअंडरस्टैंड ये है योर मिसअंडरस्टैंड प्लेजर इज इक्वल टू हैप्पीनेस. मिसअंडरस्टैंडिंग आज के बाद प्रमोशन मिला तो क्या बोलने का अश्विनी पब्लिक का बोला आई एम सो प्लेजर्ड टेम्पररीली हैप्पी बोलने का क्या बोलने का टेम्पररी. उमेश साहब शर्ट yes, आपको ना शर्ट खरीदने का मन हुआ कॉन्सेप्ट समझना वेरी सिंपल है. उमेश सर आपको शर्ट खरीदने का मन हुआ ठीक है ना शर्ट खरीदने का मन हुआ शॉपिंग मॉल में जाके शर्ट खरीदते हो व्हाट विल इट गिव यू प्लेजर और हैप्पीनेस? हैप्पीनेस प्लेजर टेम्पररी है ना 10 दिन के बाद और एक शर्ट खरीदना पड़ेगा तुमको. डॉक्टर उमेश याद रखो एनीथिंग दैट यू बाय मटेरियल विल नॉट गिव यू हैप्पीनेस इट गिव यू ओनली प्लेजर. नहीं समझ रहे डॉक्टर उमेश सर? सर आपने शर्ट खरीदा हैप्पीनेस का मतलब क्या है? इट शुड बी परमानेंट यस और नो? यस करेक्ट. ये शर्ट खरीदा अभी ये शर्ट देख के आप हैप्पी है क्या? अभी पहना है वो शर्ट नहीं राइट. सो व्हेन यू बाय द शर्ट व्हाट डज इट गिव यू प्लेजर और हैप्पीनेस? आप जब शॉपिंग मॉल में आते हो अपने लिए शर्ट खरीदने के लिए तुम रस्ते में एक आदमी देखते हो जिसका शर्ट फटा हुआ है और बहुत ठंड लग रही है. आपने शर्ट अपने लिए खरीदा था बट रस्ते में जाते थे आपने उसको दिया और बोला आप पहनो अभी क्या देगा तुमको? हैप्पीनेस. Exactly. Every time तुम शॉपिंग मॉल में आओगे जब तुम उस आदमी को देखोगे देखोगे कि आपने दिया हुआ शर्ट आपने देखोगे आपके चेहरे में स्माइल आएगा. Anything which gets a smile on your face again and again and again is happiness. Happiness. And anything which does not get a smile on your face again gives you pleasure. Hello? Yes. So मैं जब 1000 bed का हॉस्पिटल चालू किया मैं बहुत हैप्पी है. वाह वाह वाह. फिर बोलता अरे यार नर्स नहीं मिलता यार काम नहीं करता यार गया काम से. अश्विनी सर आई एम मेकिंग सेंस टू व्हाट आई एम सेइंग राइट नाउ? ऑल आई एम सेइंग अश्विनी शिफ्ट योर फोकस फ्रॉम योर सेल्फ टू अदर्स. एनीथिंग फॉर सेल्फ विल गिव यू प्लेजर एनीथिंग फॉर अदर्स विल गिव यू हैप्पीनेस. सो लाइफ इज परा और अपरा. परा. What is work? अपरा. Correct. तो अश्विनी ये इंडिया में बड़ा problem. It's a problem. When I use the word Pakistani, what emotion comes to your mind? What are the emotions which come? अभी तो सर कुछ भी नहीं. नहीं नहीं.
जनरली नेगेटिव इमोशंस का नो जनरली पीपल गेट नेगेटिव इमोशंस यस और नो यार राइट राइट अरे यार टेररिस्ट है ये करते दैट्स इमोशन यू गेट यस और नो ओके सर ओके सर बिकॉज शब्द इमोशन लाता है ना डॉक्टर साहब जी एक ही औरत एक लेडी के लिए मदर इन लॉ एक के लिए डॉटर है माँ है बराबर है पर्सन इज द सेम यस और नो उसको माँ बोलने से इमोशन अलग होता है मदर इन लॉ बोलने से इमोशन अलग होता है राइट सर पर्सन इज द सेम यस और नो राइट यस सर 149 चिल्ड्रन इन पाकिस्तान इन पेशावर वेंट टू स्कूल One terrorist came and killed 149 innocent children, sir. अब क्या हो गया तुम्हारे इमोशन अब क्या हुआ अश्विनी साहब 149 children were dead, no? Yes or no? Yes, sir. So now you are treating them as human beings. So when you say they are also human beings, the emotion changes. When you say they are Pakistani, emotion changes. Correct? तो शब्द बदलो अश्विनी when people ask you, Where do you work? When people ask you, what do you do? What is the answer you give, Ashwini? I am a surgeon, sir. Orthopedic surgeon. Okay. So that is para or apara? Apara. Apara. Measurable, yes or no? So, aaj ke baad koi puchhe, doctor, what do you do? Tu bolo, main kuch nahi karta. Actually, kuch nahi karta. Main hospital jaake enjoy karta hoon patient ko treat karne mein. Main enjoy karta hoon operation karne mein. Because when you start using what I'm enjoying doing it, balance has already come. Balance has already come, no? Yes. Samajh rahe Ashwini sahab? Yes. Because work bolne se mind mein aata hai ki thakna chahiye. Emotion, no? When I say work, then I have to realize work ka matlab stress hona chahiye, tension hona chahiye. Mere ko koi puchta hai kya karta hai? Matlab main kuch nahi karta. Ab mera life kitna acha hai na? 8 बजे को मैं चालू किया मैं मजे कर रहा हूं और आप लोग मेरे को पैसा भी दे रहे सो अश्विनी आई एम मेकिंग सेंस राइट सर सो आज के बाद व्हेन यू आर गोइंग विद योर वाइफ पीपल आस्क यू हु इज दिस आप क्या बोलते हो आप शी इज माय वाइफ आज के बाद ये मत बोलो टेल पीपल ये मेरी हीरोइन है And as soon as ये मेरी हीरोइन है, what will she say? ये मेरा हीरो है और जब हीरोइन और हीरोइन में झगड़ा होता है ना 5 मिनट में खत्म हो जाता है बिकॉज हीरो हीरोइन में एक जैसे ओके चल छोड़ना पति पत्नी में होता है तो 25 साल के बाद भी बीवी बोलेगी आज भी मेरे को याद है उस दिन शाम को 6 बजे शब्द बदलने से तकदीर बदलता अश्विनी तो आज के बाद Don't tell people I am going to work. Tell them I am going to enjoy in the hospital by treating or operating patients. आप बोलने की जरूरत नहीं माइंड में सोचो अश्विनी साहब आप समझ रहे मेरी बात yes, You don't have to propagate to people. मैं मजा कर रहा हूं बोले यार डॉक्टर के पास नहीं जा गए डॉक्टर मजा कर रहे Are you getting what I'm saying, Ashwini? When I'm saying अपने माइंड में आप बोलो कि my hospital में I am going to treat patients. Make some 20 patients life better and ensure that they live a happy life. Not about aaj main 2 mahine ka EMI nikalne ko ja raha hai hospital ka. Sir. Aap samajh rahe meri baat main kya bol raha hu? Yes, doctor sir. Aap hum logo ke saath maje le rahe hain aur paisa bhi le rahe hain. Is it happiness or pleasure? No, this for me, right? No, interesting. Very good question, Madhusudan sir. Agar aap jo mere ko paisa diya hai, 2 families का बॉम्बे में घर चल रहा है उसके वजह से मुझे जब आता है वो टेम्परेरली प्लेजर देता है पर मैं उसको दूसरा किसको देता हूं तो मुझे हैप्पीनेस मिलता है आर यू गेटिंग वेयर आई एम कमिंग फ्रॉम अश्विनी सर दिस मनी इज नॉट कमिंग टू मी आई एम अ वीगन आई डोंट स्मोक आई डोंट ड्रिंक आई लिव अ वेरी सिंपल लाइफ बट द पॉइंट इज यू गिविंग इट टू मी इज गिविंग यू हैप्पीनेस आई एम रिसीविंग इट इज गेटिंग प्लेजर आई एम गिविंग इट टू समबडी एल्स इज गिविंग मी हैप्पीनेस ओके आर यू सीइंग द लिंक हाउ इट वर्क्स Ashwini, are you seeing the link, how it works? Yes, sir. Madhusudan, sir, the point is very interesting. Point I'm trying is very interesting. Am I enjoying myself, Ashwini? Yeah, look you know like why? It. Because so many doctors are there. Today, they will say, let me start just saying, I love you. I care for you. You did a great job, Ashwini, yaar. Fantastic. People want one word of appreciation, Ashwini, sahab. They want one word. Your wife, when she cooks for you, know, she wants you to say,
खाना बहुत अच्छा था, ये बोलने में कितना टाइम लगता है अश्विनी साहब? कुछ भी नहीं सर। बट हम बोलते नहीं है ना, कोई कोई लोग बोलते नहीं है। अगर बीवी ने ये भी पूछा खाना कैसा लगा, पति बोलता है खा रहा हूं ना, इसका मतलब अच्छा ही है ना। You know, I am coming back to a very interesting point. I'm saying people, you know, to maintain work life work balance, all you need to do is appreciate people. Yeah. Hotel gaye kabhi Madhusudan sir? Ji sir. Hotel gaye na? Hotel mein dosa order kiya hai kabhi aapne? Dosa. Haan, dosa order kiya? Ji sir. Aapne waiter ko kabhi bola kya dosa ke saath sambar chutney leke aao? Nahi, never. Kyon nahi bola? सर पहले स्टूडेंट लाइफ में थे ना सर, डोसा पर सांभर चटनी एक्स्ट्रा लेके खाते थे, अब नहीं खाते। नहीं, नहीं नहीं मैं आपको क्वेश्चन नहीं समझ रहा हूँ, मैंने डोसा पूछा, एक बार भी हमने वेटर को सांभर चटनी लेके आओ बोला क्या? नहीं नहीं वो तो साथ क्यों नहीं बोला? वो आएगा साथ में, कॉमन सेंस है, डोसा मंगाया सांभर चटनी तो आने वाला है। ये सुनो अश्विनी सर, यस सर आएगा। डोसा तुम्हारा फैमिली है, सांभर चटनी तुम्हारा पैसा है। Very good. दोसा तुम्हारा लाइफ है और सांबार चटनी तुम्हारा वर्क है। हम प्रॉब्लम है, हम लोग सांबार चटनी के पीछे भाग रहे हैं, इसीलिए वर्क लाइफ बैलेंस नहीं आ रहे, गलत चीज के बारे में भाग रहे अश्विनी साहब आप। राइट सर, राइट। यू आर रनिंग आफ्टर द रॉन्ग थिंग, नो, बिकॉज द टाइटल ऑफ द प्रोग्राम शुड बी लाइफ वर्क बैलेंस। Which comes first? Life comes first or work comes first? Life. What are you putting first? Work. So how can you get balance? You can't get balance, Ashwini sir. नहीं आएगा तुमको, ये life में कभी आएगा ही नहीं, क्योंकि हम गलत चीज के पीछे भाग रहे हैं। Family, friends, health, patients, उनको संभालो, सांबार चटनी तो आएगा ना सर। अभी के टाइम में, कोविड के टाइम में भी ना, लास्ट मंथ आई ट्रेन 8,000 पीपल अक्रॉस इन वन कंपनी, 40 बैचेस बैक टू बैक। आता है बिजनेस मेरे को, क्यों? क्योंकि लोग बोलते हैं अरे क्या काम करता है यार, एंथुजियाज्म का नाम देखा ना सुरेश श्रीनिवासन, क्या एनर्जी से काम करता है, क्या मजे से काम करता है। पीपल लव मी एंड कॉल मी अगेन अगेन, वर्ल्ड का नंबर वन ट्रेनर है ना। मैं फ्री में काम नहीं करता अश्विनी साहब, मैं पैसे के लिए काम नहीं करता। आई एम डूइंग इट बिकॉज आई एम गेटिंग एन अपॉर्चुनिटी टू मीट सच ग्रेट डॉक्टर्स हु आर डूइंग अ ग्रेट जॉब। इफ अश्विनी टुडे बिकम्स अ बेटर पर्सन, ओके, इफ उमेश सेज यार ये बात तो सही है, एक जन का जिंदगी में अगर मैं बदलाव किया ना अश्विनी साहब, याद रखो एक जमाने में सचिन का रोल चलता था, सचिन चल रहा था, बराबर है? हाँ सर। सचिन गया, धोनी आया, धोनी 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 आया, धोनी गया, विराट आया, विराट विराट, दो साल के बाद विराट जाएगा, एक नया आदमी आएगा। यस और नो? यस। बट याद रखना अच्छरेकर को लोग याद रखेंगे जिंदगी भर। यस सर। तो कहने का मतलब है अश्विनी साहब, आप अपने नीचे इतने डॉक्टर लोग को इतना अच्छा बनाओ कि तुमसे अच्छा बने वो। इफ यू मेक देम बेटर देन यू, one day when they have their very big hospital and they go to the prime minister to take padma shri, they'll say agar main aaj padma shri le raha hu to uska ek karan tha dr ashwini gaurav jinhone mujhe yahan tak leke aaya sir, that will give you happiness, that will give you happiness. So when you make other people better than you, it will give you happiness, no ashwini? Yes sir. But when you buy a house for yourself, a bigger house, you will not get happiness, you'll get pleasure. The question is shift your focus. Shift your focus. So what do you do, Dr. Ashwini? Sir, I do nothing. Super. Meaning I don't understand. What do you do? I do nothing. I go to my work and enjoy. Not work. I go to my work. Word use nahi karne ka na. I go to work. My See, emotion change ho jata hai. Are you getting Dr. Ashwini? Yes, sir. You don't say I'm going to work. You're saying, मैं जा रहा हूँ भाई, मजे करने के लिए जा रहा हूँ. That's it. I always keep, sir, that is why I'm age of 60. No BP, no sugar, nothing. I'm enjoying myself. क्यों? क्योंकि मैं तो कभी काम पे गया ही नहीं है. क्योंकि मैं तो काम किधर करता है? मैं तो मजे कर रहा हूँ.
सर इट इज ओनली अ चेंज ऑफ थॉट. नो कितना खाओगे अश्विनी सर? 400 ग्राम. सो मधुसूदन सर व्हेन विल यू विन इन अ रनिंग रेस? जी सर. रनिंग रेस में कब जीतोगे? आपको फिक्स करना होगा दूरी. नहीं कभी जीत ही नहीं सकते. यू कैन नेवर विन इन लाइफ बिकॉज देयर इज नो लाइन फिक्स करना होगा. लाइन फिक्स होता नहीं ना मधुसूदन सर. अगर लाइन फिक्स होगा तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया ना. प्रॉब्लम हम लोग लाइन फिक्स नहीं करते ना. हम फिक्स नहीं करते ना. हम तो अपने ग्रैंड चिल्ड्रन के लिए पैसा बना रहे. यस सर. यस सर. और चाहिए ग्रैंड चिल्ड्रन. अरे बनाओ बनाओ. कितना बनाएगा अश्विनी? यस सर राइट. मैं कितना बोल यू टेल मी व्हेन विल यू माय माय 2 इयर्स माय यू नो माय 2 August 7, 2019 माय फादर पास्ड अवे. माय फादर वाज 89. तो मेरी बीवी बोलती है मेरा पिताजी और जीना मांगता था. तो मैं मेरा बीवी को क्वेश्चन पूछा और कितना बता. yes. और कितना had he passed away 95 what will my wife say? हेलो क्या बोलती तेरा पिताजी और जीना मांगता था. चलो 110. आर यू गेटिंग मैडम कमिंग फ्रॉम अश्विनी? देर इज नो एंड. When there is no end line, why are you stressing yourself, Ashwini sir? कुछ तो लोग कहेंगे. याद रखना ये गाना लाइफ में. सर उमेश सर आप साउथ इंडियन में टेम्पल में जाओगे ना प्रसाद देता है आपको. क्या देता है? प्रसाद. प्रसाद देता है ना मंदिर में जाके ना तो गर्मा गर्म प्रसाद देता है. उसको हम लोग चक्र पोंगल बोलते हैं. चक्र मीन्स शुगर. पोंगल मीन्स राइस. ये दोनों को मिक्स करके गर्मा गर्म हाथ में देता है उमेश. ठीक है ना. वो इतना गर्म है तुम उसको वापस नहीं दे सकते. वो कचरे डब्बे में फेंक नहीं सकते. क्यों? प्रसाद है. वो खा नहीं सकते. क्यों? गर्म है. चलो हलवा पकड़ो हाथ में. एस एन सराफ साहब हलवा पकड़ो हाथ में. हाँ अश्विनी हलवा पकड़ो. मधुसूदन सर हलवा पकड़ो. हाँ गर्म है. क्या करोगे? गर्म है. क्या करोगे? ऐसे ऐसे करो. हाँ ठंडा होने के बाद खाएंगे. तो उसी तरह लाइफ में काफी सिचुएशन है जहां पे तुम कुछ नहीं कर सकते. जो चीज में तू कुछ नहीं कर सकता है हलवा पकड़ के हिलाओ 2-3 मिनट. कुछ नहीं कर सकता है तुम. सर देर आर सर्टन थिंग्स विच यू कैन डू नथिंग अबाउट इट. जिस चीज का कुछ नहीं कर सकता है माता फोड़ी करने का नहीं हलवा पकड़ने का. और सर एक बार एयरपोर्ट में हुआ था. एक पति पत्नी थे. एक पति पत्नी थे. दोनों ने सिक्योरिटी चेक किया. पति अपना बैग लेके लेफ्ट साइड में गया. पत्नी अपना हैंड बैग लेके राइट साइड में गया. पति खड़े रहकर बीवी को बोलता है इधर आ इधर आ इधर आ. फाइनली गया कौन? पति. हाँ पति. करेक्ट. तो मेरा कहने का मतलब है जब आपको पता है कोई सिचुएशन में कि तू जीतने वाला नहीं है तो पहले से एक्सेप्ट कर लो ना. समझ रहे मेरी बात अश्विनी सर? हाँ सर. अश्विनी ये याद रखो लाइफ में बहुत सिंपल है. ये लाइफ बहुत सिंपल है. अश्विनी यू डोंट लाइक रेड कलर. आपको रेड पसंद नहीं है. बीवी रेड कलर साड़ी पहन के आती है और पूछती है मैं कैसी लग रही हूं. क्या जवाब दोगे आप? अच्छी लग रही है. मस्त लग रही है बोलने का. क्यों? क्योंकि साड़ी ऑलरेडी बराबर है. सही बात. तो याद रखो बिहार ऑर्थोपेडिक एसोसिएशन में कोई भी डिसीजन लेने के बाद अपना ओपिनियन देने का नहीं. क्योंकि डिसीजन तो ऑलरेडी हो चुका है. तो होने वाले डिसीजन के बारे में तुम बोल के अपना नाम क्यों खराब कर रहे हो? समझ रहे हैं अश्विनी साहब मैं क्या बोल रहा हूं आपको? हाँ सर समझ रहे हैं. अभी हो गया डिसीजन. अभी मैं मेरा बीवी खाना बनाती है. खाना कैसा बोलता है? मस्त है बोलता हूं. बोले तूने अभी तक खाया नहीं. बोले तूने ऑलरेडी बना दिया ना. बिकॉज व्हेन आई एम आस्किंग हाउ इज द फूड व्हाट्स द आंसर आई वांट. अगर सराफ साहब पूछेंगे आपको अश्विनी साहब कैसा लगा मेरा ये फंक्शन ऑर्गेनाइज किया उनको क्या आंसर चाहिए? अच्छा लगा सर.
क्या मस्त सा, यही चाहिए हाँ या ना? यस सर। तो उनको जो सुनने का है वो सुनाओ ना। तो लाइफ में वर्क लाइफ बैलेंस का भी यही है। मेरा बीवी खाना खाने का बोलता, क्या खाना बनाया, क्या खाना बनाया, तेरे हाथ के लिए डायमंड का बैंगल डालो, भी बोलते मुझे नहीं चाहिए, उसके बाद मैं चुप बैठता हूं। क्योंकि जब प्यार होता है तो बुद्धि काम नहीं करता। तो सब लोग ऐसे बोलो, उमेश, जब प्यार होता है बुद्धि काम नहीं करता। अश्विनी साहब, यू रिमेंबर, यू कैन मोटिवेट पीपल विद मनी एंड इंसेंटिव ओनली व्हेन दे आर हंग्री, आफ्टर देयर स्टमक इज फुल। द नर्स, द पर्सन इन द डॉक्टर, द ऑफिस बॉय, द क्लीनर इन द हॉस्पिटल वांट्स वन वर्ड ऑफ एप्रिसिएशन। अश्विनी, इट इज सेड, प्रेज इन पब्लिक, रेप्रिमांड इन प्राइवेट। प्रेज इन पब्लिक, किसके बारे में अच्छा बोलना है सबके बारे में बोलो, अगर किसी के बारे में बुरा बोलना है अकेले कैबिन में लेके जाकर अश्विन चिल्लाओ, सबके सामने मत चिल्लाओ, बिकॉज नोबडी लाइक्स इट ना। Praise in public, reprimand in private. Doctor sir, so that office boy of your hospital, no, he also wants one pat on the back. You just go and tell him, "Achha kaam kiya yaar tune." Just making that statement, no, he will feel happy and motivated to function. Sir, people don't want big things. They want one word of appreciation. Ashwini sir, same as my life work balance mein. Your wife, your husband, your kids, your mother, they don't want all your money in the world, Ashwini. They just want one word of appreciation saying, aap kitna ghar sambhalte ho na? Main pura din hospital mein rehta hu. Aap bachcho ko sambhalte ho, mere mummy ko sambhalte ho, mere daddy ko sambhalte ho. And thank you, I love you from the bottom of my heart. Ashwini, ye ho gaya to life balance ho gaya, yaar. ये बोलने से लाइफ बैलेंस होता है अश्विनी, बीएमडब्ल्यू खरीदने से लाइफ बैलेंस नहीं होता, 1000 हॉस्पिटल का बेड खोलने से बैलेंस नहीं होता लाइफ। बॉस, लाइफ में एक वर्ड ऑफ एप्रिसिएशन अश्विनी, बस वन वर्ड, इट डजंट कॉस्ट यू मच। अश्विनी, डोंट टेल मी यू आर नॉट डन इट, व्हेन यू आर न्यूली मैरिड यू डिड इट ना? हाँ सर, जब नया नया शादी हुआ तो करते थे आप, अभी क्या है ना, वो रेस में जीतने के चक्कर में भूल गए। क्यों? किसी ने आपको बताया नहीं, तू जीत ही नहीं सकता है ना, यू कैन नेवर विन। अश्विनी, रन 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 रन, 11 इयर्स, दैट्स व्हाट शिवशंकर सेड, 11 इयर्स पीपल आर, है ना, डॉक्टर्स का लाइफ क्या है, क्या बोला उसने, ऑल डॉक्टर्स 11 इयर्स लेस ऑल ओवर द वर्ल्ड लाइफ स्पैन, बराबर है, ये लाइफ स्पैन 11 इयर्स कम इसलिए हो रहा है क्योंकि आप रेस में भाग रहे हो, एक दिन जीतेगा एक। माय कजिन अश्विनी, दिस इज व्हाट माय कजिन डिड, मेरा कजिन सिस्टर है, मेरे मामा की लड़की, वो पोस्टल डिपार्टमेंट में काम करती थी, उसका सपना क्या था मालूम है, वो रास्ते में से वो कॉपर का बैंगल पहनती थी, शी इज अ रिच लेडी, हस्बैंड वाज आल्सो वेरी रिच, वो बोली मैं रिटायर होने के बाद एमटीएनएल से आई विल गो फॉर वर्ल्ड टूर, पूरा वर्ल्ड जाके मैं घुमाएगा, मैंने उतना पैसा बना के रखा है। ऑन द लास्ट डे ऑफ हर वर्क व्हेन शी हैड सेंड ऑफ, उस रात को उसको क्या डेंगू, उस टाइम पे कुछ चल रहा है डेंगू, कुछ चल रहा था, क्या था वो, डेंगू फीवर, हाँ डेंगू फीवर, रात को 2 बजे डेंगू फीवर हैपेंड एंड शी पास्ड अवे ऑन द डे शी रिटायर्ड। सर, आई एम नॉट स्केयरिंग एनी वन ऑफ यू, आई एम ओनली मेकिंग यू नो, यू आर डॉक्टर्स, यू नो लाइफ इज अनसर्टेन, व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? अश्विनी, do you want an appointment with a pandit to tell your wife I love you? No sir. You want an appointment, you can tell her every day, right now I told you to send an SMS, you could have told her after the session, you tell her thank you very much for being my life partner, I love you, you're taking care of the family so beautifully, this is a life balance, sir. Am I making sense everybody? Hello, Madhusudan sir. Sir. Hey, by the way, if you guys like what I'm saying, there is a thumbs up. Okay, like this, you can give me a thumbs up. You can appreciate me. Huh? You can appreciate me. I'll feel good about it. Huh? Ashwini sir, now I'll tell you. Dr. Wayne Dyer has said, the law of attraction is, you don't attract what you want, you always attract what you are. What you are. Yes, sir. Dr. Wayne Dyer ne kaha tha, you don't attract what you want, you always attract what you are. Ashwini, if you are a drunkard, who will come to your house? Another drunkard. Correct. If you are a very holy person, Dr. Umesh, who will come to your house? Holy people. Correct. So, Ashwini sir, Bombay mein na,
एक डंपिंग ग्राउंड होता है. क्या होता है? डंपिंग ग्राउंड. इस डंपिंग ग्राउंड में देवनार में एक कॉर्नर में गुलाब है. वेयर विल द हनी बी गो? गुलाब के पास. अरे एक गुलाब के गार्डन में कॉर्नर में कचरा डब्बा है, मक्खी कहां पे जाएगा? कचरे के पास. करेक्ट सर, यही हमारा प्रॉब्लम है. सुबह उठेगा ना, आवर ब्रेन इज लाइक अ स्पॉन्ज. अश्विनी, आवर ब्रेन इज लाइक अ स्पॉन्ज. इट्स एट थीटा स्टेट. द ब्रेन इज एट थीटा स्टेट. तो सुबह उठ के न्यूज़पेपर पढ़ने का नहीं, सुबह उठ के न्यूज देखने का नहीं, सुबह उठ के व्हाट्सएप मैसेजेस देखने का नहीं, कचरे का इनपुट. अश्विनी साहब आप ट्राई करो अपने हॉस्पिटल में, एक कॉर्नर में ना एक कचरे का पेपर डाल के देखो, शाम तक देखो उस कचरे में क्या होता है करके. एक कॉर्नर में एक कचरा डाल के जाओ उधर, शाम को 6 बजे को यू गो देयर एंड सी कचरे का ढेरा लगा हुआ था, क्योंकि तुमने कचरे से चालू किया ना अश्विनी साहब. तो सुबह उठ के तुम लोग कचरा देखेगा तो तुम्हारे घर में क्या मधुमक्खी आएगा? अश्विनी, हु आर ऑल देयर इन योर हाउस? पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स, वाइफ, चाइल्ड. हाउ ओल्ड इज योर चाइल्ड? 8 years old. ओके, एक काम करो, ये प्रोग्राम करो, एक सिंपल काम करो, आपके लिए, आपके बीवी के लिए, आपके पेरेंट्स के लिए, आपके ग्रैंड पेरेंट्स, 6 पोस्टर बनाओ. क्या बनाओ? पोस्टकार्ड. 6 पोस्टर. हाँ, एक में आपका नाम लिखो, एक में बीवी का नाम लिखो, फादर इन लॉ, मदर इन लॉ, मदर, फादर, ग्रैंडफादर. और क्या करो, एक जगह मक्खी का फोटो डालो और एक पक्का मधुमक्खी का फोटो डालो. अगर बीवी ने बोला और 2 जन मर गए कोविड की वजह से, आर्ग्यू नहीं करने का, मक्खी के पास जाके टिक मार. अगर आपने बोला आज दाल में नमक ज्यादा है, मक्खी के पास चेक करो. एंड ऑफ द डे ना आप काम करो अश्विनी सर, वो पोस्टर निकालो 6 जन का और काउंट करो मक्खी कितना था और मधुमक्खी कितना था. अगर दिन भर कचरे का बात करेगा अश्विनी, आपके घर में क्या आएगा? कचरा. तो यही है ना प्रॉब्लम, यही है ना प्रॉब्लम ना हमारा लाइफ का सर. इट्स सो सिंपल. तो आज के बाद कोई नेगेटिव बोलेगा ना, उसको बोलेगा अच्छा आज तू मक्खी बनाए, ओ तू आज मक्खी बन गया, वेरी गुड सर. आई एम अ मधुमक्खी. मेरे घर में माँ के लिए, बहन के लिए, माँ के लिए, बीवी के लिए मेरा पोस्टर लगाया. मैं माँ कुछ बोलती है ना और 2 जन मर गया, मैं कुछ नहीं करता, मक्खी के पास टिक मक कर देता है. एंड ऑफ द डे मेरा माँ को बोलता हूँ, दिन रात देख गिनते चल, 25 बार हम लोग गंदा बात किया है, 2 बार अच्छा बात किया है, तो कैसे अच्छा ही आएगी अपने घर पे. सो मधुसूदन सर, हाउ आर यू सर? कैसे हो सर आप? अश्विनी सर कैसे हो? फैंटास्टिक. कैसे हो? फैंटास्टिक. लाइफ कैसा है सर? आप सब डॉक्टर एस एन सर, हाउस लाइफ? फैंटास्टिक, एक्सेलेंट, फैंटास्टिक, सुपर्ब. प्लीज यूज सुपरलेटिव वर्ड्स. किसी किसी को पूछो कैसे हो, वो बोलता है पूछ मत, गलती से भी उसको पूछने का नहीं, रोना चालू कर देगा वो. सर आप जिस शब्द यूज करते हो, क्या हुक्म मेरे आका? डॉक्टर अश्विनी हाउ आर यू? फैंटास्टिक. डॉक्टर अश्विनी हाउ आर यू? फैबुलस. फैंटास्टिक. यू नो व्हाई? यू नो व्हाई यू आर फैंटास्टिक? आई विल शो यू व्हाई यू आर फैंटास्टिक डॉक्टर अश्विनी. I will show you why you are fantastic. I will show you. By the way, ये डॉक्टर मासुरो इमोटो के बारे में आप देखो जरा जाके YouTube में जाके. जापानी साइंटिस्ट है, इन्होंने वाटर लिया था, राइस कुक किया था अश्विनी सर, 2 बॉटल में डाला, एक बॉटल में लिखा आई लव यू, एक बॉटल में लिखा आई हेट यू. 30 दिन के लिए बॉटल को बोला आई लव यू, आई लव यू, एक बॉटल को बोला आई हेट यू, आई हेट यू. 30 दिन के बाद जिस बॉटल को आई लव यू बोला था उसका चावल सफेद था, जिस बॉटल को आई हेट यू बोला था काला और कचरा हो गया अश्विनी सर. दिस मैन हैज गॉट अ नोबेल प्राइज डॉक्टर मासुरो इमोटो. 70% ऑफ आवर बॉडी इज मेड ऑफ व्हाट अश्विनी सर? वाटर. है वाटर. तो दिन रात कचरा बात करोगे तो तुम्हारा ब्लड का क्वालिटी क्या होगा आप सोचो ना. हाउ आर यू अश्विनी सर? Fantastic. पता है क्यों सर? क्योंकि क्योंकि हमने कभी ऐसे तकलीफें देखे नहीं अश्विनी साहब.
तुम क्या स्ट्रेस की बात कर रहे हो अश्विनी साहब, क्या लाइफ के और चाहिए और चाहिए और चाहिए, कितना और चाहिए साहब? डॉक्टर अश्विनी लुक एट आवर लाइफ इज सो ब्यूटिफुल अश्विनी. दिस मैन आफ्टर द चाइल्ड वॉज बॉर्न द मदर डाइड अश्विनी इज टेकिंग अ 3-day-old बेबी इन द साइकिल टू मेक हिज टू एंड्स मीट. This lady on the right side during COVID times has got a baby behind. She's constructing a house to get 400 grams. Ashwini Saab. Kya baat kar rahe hai? Tumko kaun sa stress hai Ashwini Saab? Isse jyada stress hai aapko? Isse bekaar hai hamari life? Arre Ashwini Saab, our life is fantastic. But unfortunately, we are wanting to win in a race which has got no finish line, Ashwini. लाइफ संभालो सर, वर्क लाइफ बैलेंस कभी होने वाला नहीं है. ओनली लाइफ को संभालो, वर्क ऑटोमेटिकली हो जाएगा बैलेंस. थैंक यू, बहुत अच्छा. लाइफ संभालो, बीवी बच्चा फैमिली पेशेंट्स क्लाइंट्स उनको संभालो अश्विनी साहब. बीएमडब्ल्यू भी आएगा, रोल्स रॉयस भी आएगा, पैसा भी आएगा, बेड भी बढ़ेगा. याद रखो फिर भी 400 ग्राम ही आप खा सकते हो अश्विनी साहब. अश्विनी साहब, दिस इज माई ग्रेटिट्यूड वॉल एट होम. आप नोटिस करो मेरे पीछे दिख रहा है, आप लोगों दिख रहा है ये अश्विनी साहब, दिख रहा है? दिख रहा है. ये अन्नपूर्णा का फोटो लगा हुआ है, दिख रहा है आपको इधर? दिख रहा है सर. सर मेरे 190 कॉर्पोरेट क्लाइंट्स का लोगो मैंने मेरे घर पे लगाया हुआ है अश्विनी साहब. हर दिन मैं, मेरी माँ और बीवी हर फोटो का पूजा करते हैं, क्योंकि अगर ये नहीं रहेंगे तो हम नहीं रहेंगे सर. ग्रैटिट्यूड बोलते हैं इसको. क्या बोलते हैं अश्विनी सर? ग्रैटिट्यूड. ग्रैटिट्यूड लाइफ में ना ग्रैटिट्यूड होना चाहिए. अपने माँ भाई बहन बीवी बच्चे सासू माँ पेशेंट्स, पेशेंट्स भी रहेगा तो उनको भी थोड़ा थैंक यू बोलो ना अश्विनी साहब, क्योंकि अगर वो नहीं रहेंगे तो आपका कौन सा डिस्पेंसरी चलने वाला है या कौन सा हॉस्पिटल चलने वाला है. कल बिहार ऑर्थोपेडिक एसोसिएशन का लोगो लग जाएगा मेरे वो रूम में. क्यों पता है? मैं चाहता हूं कि आप लोगों ने मेरे को खाना दिया है. मेरे पास पैसा नहीं है अश्विनी साहब, मेरे पास झाड़ नहीं है, मेरे पास प्रिंटर नहीं है मधुसूदन सर. आप लोग सब मेरे अन्नदाता हो. एस एन सराफ साहब, थैंक यू वेरी मच कि आपने हमें मौका दिया आपको सर्व करने के लिए. सर हमको ऊपर वाले ने छप्पर फाड़ के दिया है, बहुत दिया है, क्योंकि एक 10x10 फुट में खोली में रहता था मधुसूदन सर, आज 450 स्क्वायर फीट में मैं रहता हूं सर. मधुसूदन सर एक आध बार पीछे देखने की बहुत जरूरत है लाइफ में. जब पीछे देखोगे ना लाइफ में ऑटोमेटिकली वर्क लाइफ बैलेंस आ जाएगा, क्योंकि आपको पता चलता है कि कहां से कहां तक पहुंचा है भाई मैं. गौरव सर समझ रहे अश्विनी सर मैं क्या बोल रहा हूं? हाँ सर, थोड़ा एक कॉल आ गया था सर. नहीं, आप समझ रहे मेरी बात, मैं क्या बोला? आपको सिर्फ यही देखना है लाइफ में वर्क के लिए कि भाई कहाँ था, कहाँ आया हूं और कहाँ मुझे जाना है, और जाते जाते एंजॉय द जर्नी, एंजॉय द जर्नी, बिकॉज मेक द जर्नी ब्यूटिफुल एंड द जर्नी विल बी ब्यूटिफुल नॉट विद द बीएमडब्ल्यू और 100 हॉस्पिटल 100 बेड हॉस्पिटल, बट वेदर योर फैमिली फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स आर हैप्पी विद यू और नॉट. Whether your patients are happy with you or not, because if they are happy, आपको कुछ करने के नहीं अश्विनी साहब, वो खुद सब तुम्हारा काम कर देंगे सर. Don't run after material things that will give you only pleasure. Ashwini, see how many people's life can you change. Thank you, sir. See how many people. I do a lot of program. I went to Jharkhand and did a program. Ashwini saab, I went and did a program in Jharkhand. I do a lot of social service work. So I went to a lady. वहाँ पे program किया था. एक गरीब औरत थी, उसके 3 बच्चे थे. कितने? 3 बच्चे थे. प्रोग्राम होने के बाद मैं जाके मैडम को बुला, रहे मैडम आप इतना गरीब है, 3-3 बच्चे, तुम्हारे पास तकलीफ नहीं होती है क्या तुमको? अश्विनी साहब थप्पड़ मारा उस लेडी ने मेरे मुंह पे उस दिन बोल के, साहब हम काय के लिए टेंशन ले साहब, बच्चा आने के पहले ऊपर वाला दूध का इंतजाम कर देता है. सर अश्विनी साहब जिस दिन उसने ये बोला ना, मेरे को थप्पड़ मिला मुंह पे कि हम क्या सोच रहे हैं, हम करेंगे करेंगे, क्या करेगा भाई अश्विनी. प्लीज वर्क लाइफ बैलेंस कभी आने वाला नहीं है, क्योंकि तुमने प्रायोरिटी गलत डाल दिया है. यू चेंज योर प्रायोरिटी,
Change your priority, Ashwini, today onwards. From money to family. From money to health. From money to relatives. From money to friends. Work will automatically happen because that's a byproduct. वो सांबार और चटनी है, हम पागल लोग सांबार चटनी के पीछे भाग रहे हैं। सांबार चाहिए, सांबार। अरे बाबा डोसा रखेगा नहीं, सांबार रख के करेगा क्या तुम अश्विनी? थिंक ऑफ व्हाट आई एम सेइंग राइट नाउ। इट इज एग्जैक्टली 1.5 hours दैट वी स्टार्टेड दिस सेशन। 90 minutes हैव पास्ड सिंस वी स्टार्टेड। ऑल आई एम सेइंग इज एंजॉय व्हाटएवर यू आर डूइंग एंड डोंट रन आफ्टर वर्क लाइफ बैलेंस। रन आफ्टर लाइफ, वर्क विल ऑटोमेटिकली गेट बैलेंस्ड। And family first. Who first? Ashwini? Family. Family first. Family meaning? Family as in patients also your family. Okay. Hello? When I'm saying family, I'm also including patients as your family. Family, patients, wife, husband, friends, all these are your family. And that is life. If you take care of them, 100 beds will become 1,000 beds. 1,000 will become 2,000. I've trained 1 lakh people across the world. You'll not find anything on my... on YouTube, I'm not on Facebook, I'm not on LinkedIn, I'm not on Instagram. Phir bhi mera dukaan to chalta hai, sir. Every day, this month, next month, I'm doing another 10,000 people training program. Karta rehta hun main. But, mere ko koi farak padta nahi, kyunki 400 gram ke upar to main kha nahi sakta na, Shrini. Stop watching garbage, which is news. That's pure garbage, not especially in the morning, Ashwin sir. Ashwin sir, not in the morning. Subah utke newspaper or ye WhatsApp or news mat dekho, at least for half an hour. Main 5:30 baje utta hun, Ashwini sir. 5:30 to 8:30, I do my Bhagavad Gita. I have my YouTube channel called Gita Reciting at Your Convenience. I teach people how to recite the Bhagavad Gita every day. I teach people how to do it. 8:30 को मैं मेरा ये मोबाइल को हाथ लगाता हूं उसके पहले, बट योर प्रोफेशन इज सच दैट यू हैव टू टेक दोस कॉल्स, बट आई एम सेइंग डोंट लुक एट गार्बेज अश्विन। सो आई एम श्योर दिस 1.5 hours आई गेव यू सम टिप्स ऑन हाउ टू बी फुल ऑफ एनर्जी, फुल ऑफ हैप्पीनेस, फुल एंजॉय द जर्नी। समटाइम्स यू विल विन, समटाइम्स यू लूज। और कितना भी पैसा रहेगा अश्विनी साहब, क्या ये 400 ग्राम? सीसीडी का मालिक के पास 13,000 करोड़ था ना, आत्महत्या किया था उसने, नाम कभी खराब करके नहीं लेने का। आज चल रहा है ना न्यूज में, राजकुंद्रा साहब का चल रहा है न्यूज पे, बराबर है? साहब नहीं बोलना चाहिए, राजकुंद्रा बोलना चाहिए, उसको क्या रिस्पेक्ट देना है, है? तो गलत गलत फिल्म बनाया, इतना नाम बनाया, नाम चला गया ना 30 साल में, जो नाम बनाया था एक झटके में दया। नाम कमाने को टाइम लगता है, जाने के लिए 2 मिनट लगता है, नाम कभी खराब मत करना। एंड लव योर पेशेंट्स बिकॉज दे टेक केयर ऑफ योर फैमिली। अश्विनी, यू गॉट अ किड एट होम, राइट? राइट। यू बाय ड्रेसेस फॉर देम? यस सर। हु पेस फॉर इट? द पेशेंट्स। एग्जैक्टली। जस्ट द थॉट प्रोसेस कि मेरा पेशेंट मेरा बच्चे का स्कूल फीस भर रहा है, ये पेशेंट मेरा ईएमआई भर रहा है, ये जब सोचोगे ना, the way you approach the student will, patient will be different. And as soon as your approach changes, the law of karma works. Aata hai sir, Lakshmi chal ke aati hai sir. Aata hai, mere ghar pe to chal ke aati hai. Ek hafte pehle Dr. S.N. Saraf ke roop mein aayi thi. Mere ghar mein Lakshmi, Bihar Orthopedic Association ke naam pe aayi thi, Ashwini saab. So, thank you very much. I'm sure this 1.5 hours, I gave you some tips which will help you. Right? So I'm leaving the floor open for any questions that you have. You can ask me questions, I can answer. Otherwise, all of you can clap for me. Yes, anybody has any questions, you can ask. Or you can say good things also. No problem, huh? Ashwini, sir. Mera question. Yes, sir. चारों तरफ नेगेटिव माहौल बना हुआ है, करेक्ट? हर आदमी जो बोल रहे हैं जस्ट उसका उल्टा हो रहा है, करेक्ट? इस तरह के माहौल में, इस तरह के सिचुएशन में एक इन्फेक्शन हमारे शरीर में घुस गया है, हमारा सोच
विकृत हो गया, पॉलिटेड हो गया है. करेक्ट. और आगे पीछे से पांव मार दो, गिरा दो, आगे बढ़ जाओ, इस तरह के सोच को कैसे बदलें? सर ये सोच बदलना क्या कुछ, है ना, सब कुछ पीछे छूटता जा रहा है, परिवार, फैमिली, हेल्थ, सब कुछ पीछे छूटता जा रहा है. छूट गया, छूटता क्या जा रहा है, छूट गया सरफ साहब. इसीलिए वो हो रहा है क्योंकि लोग को पता नहीं था कि रनिंग रेस में फिनिश लाइन नहीं है. लोगों को ये पता नहीं था. यही मेरा काम है ना, बताना. एटलीस्ट आज जितने डॉक्टर है उसमें से कम 5-6 जन तो भागना आराम से भागेंगे. सरफ बदलाव. गांधी जी सेड चेंज बिगिंस फ्रॉम यू. यस और नो? बदलाव यहां से होता है. यस और नो? बिल्कुल सर. बिल्कुल. दुनिया को बदल नहीं सकते. एक एक कहानी मैं सुनाता हूं. अश्विनी सर एक कहानी सुनाता हूं. सर आप सब बहुत इंपॉर्टेंट कहानी. एक लड़का ना बीच में जॉगिंग कर रहा था. क्या कर रहा था अश्विनी? जॉगिंग. बीच में जॉगिंग कर रहा था और बीच में बहुत सारे स्टारफिश थे. स्टारफिश मालूम है? ये बहुत सारे स्टारफिश बीच में थे. ये लड़का जॉगिंग करते करते एक स्टारफिश निकालता था, पानी में फेंकता था, फिर थोड़ा और भागता था, एक और स्टारफिश लेता था और फेंकता था पानी में. ये हो रहा था. एक दूसरा आदमी खड़े रह के उधर से देख रहा था ये लड़का कर रहा था. हाँ अश्विनी साहब. ये दूसरा आदमी देख रहा था कि ये लड़का बीच बीच में स्टारफिश निकाल के फेंक रहा था. तो उसके पास चल के जाके पूछता है सराफ साहब, अरे बेटा इधर करोड़ों स्टारफिश पड़े हैं, तू ये एक स्टारफिश निकाल के पानी में फेंक रहा है, क्या फर्क पड़ेगा? क्या बोले? क्या फर्क पड़ने वाला है? तो लड़का क्या करता है पता है? झुकता है, एक स्टारफिश को लेके पानी में फेंकता है और बोलता है अब जो स्टारफिश को मैंने पानी में फेंका ना उसको तो फर्क पड़ेगा ना. आप समझ रहे मेरी बात अश्विनी सर मैं क्या बोल रहा हूं? अभी मैं दुनिया को बदल नहीं सकता रनिंग रेस में, पर आज जितने ऑर्थोपेडिक्स डॉक्टर्स यहां पे उसमें से कम 10 जन अगर बोलेंगे यार ये बात तो सही है यार, आज के बाद मैं काली फुकड़ क्यों भाग रहा हूं? मैं भागना तो चाहिए अश्विनी, भागना चाहिए, बट कैसे भागो? आराम से भागो ना, आराम से लाइफ में भागे नहीं. हेलो, भागो, आराम से भागो. प्रॉब्लम सर आप सब है, सब लोग मेरा प्रोग्राम अटेंड नहीं किया ना. अगर वो अटेंड करते तो वो भी आराम से भागते. अश्विनी सर है ना? अश्विनी सर आप भाग आज बोलोगे ना बीवी को शाम को आई लव यू, तुम्हारा खाना बहुत अच्छा था, बोलोगे ना? बोलोगे ना? यस सर. हाँ, अपने मम्मी डैडी को भी बोलोगे ना, आपने बहुत मुश्किलें उठाई मुझे आज तक, धन्यवाद डैड एंड मॉम आई लव यू, बोलोगे ना? ये बोलो यार, इतना ही चाहिए उनको यार. उनको तुम्हारा 50 घर या 50 करोड़ का पैसा रख के कुछ होने वाला नहीं है. दे वॉन्ट जस्ट वन वर्ड ऑफ लव एंड अप्रिसिएशन एंड केयरिंग यार अश्विनी. जस्ट दे वॉन्ट दैट यार, बिकॉज देयर इज नो एंड फॉर इट ना. एंड नहीं है ना. 500 1000 होगा, 1000 2000 होगा. इसीलिए तो मार्केट में बीपी चढ़ रहा है, प्रॉब्लम है, हेल्थ प्रॉब्लम है. 11 साल लाइफ स्पाइन लोगों का, डॉक्टर लोगों का कम क्यों हुआ है? बिकॉज यू आर रनिंग विदाउट इवन नोइंग व्हाई यू आर रनिंग. यू डोंट इवन नो व्हाई यू आर रनिंग. यू आर रनिंग बिकॉज अदर्स आर रनिंग. हेलो, बाकी भाग रहे तो मैं भी भागूंगा. अरे भागने देना उसको अश्विनी. ऊपर वाले दूध का इंतजाम किया है, वो गरीब औरत ने बोला था मेरे को. हिंदी में कहावत है ना, समय से पहले और भाग्य से ज्यादा ना कभी किसी को मिला है ना कभी मिलने वाली. अश्विनी साहब, समय से पहले और भाग्य से ज्यादा ना कभी किसी को मिला है ना कभी मिलने वाला है. जो तुम्हारे नसीब में लिखा है ना वो तो झक मार के तुम्हारे पास आएगा, और जो तुम्हारे नसीब में नहीं लिखा है तुम कितना भी भागो वो कभी आने वाला नहीं तुम्हारे पास. So all I'm saying, Saraf Saab, I'm thanking you for giving me an opportunity to conduct this session. क्योंकि यहाँ पे जितने भी orthopedic doctors हैं across the country जो attend कर रहे हैं अभी मेरा, मुझे एक मौका मिला बोलने के लिए. Life में success नाम का कोई चीज होता नहीं है, और success नहीं है तो failure भी कभी होता नहीं है, because everything is relative. Everything is relative. रिलेटिव. एस एन सराफ चेयरमैन है, बड़ा साहब है इस ग्रुप में, बट यही एस एन सराफ जब नेशनल लेवल में जाते हैं तो छोटे हो गए. तो आपको डिसाइड करना है आप छोटे भी हो और बड़े भी हो, आप किसके साथ अपने आप को तुलना कर रहे हो. ये जब समझ जाएंगे ना लोग, किसी का पैर खींचेगा नहीं,
किसी को लात नहीं मारेगा क्योंकि एवरीथिंग इज रिलेटिव ना. एवरीथिंग इन लाइफ इज रिलेटिव डॉक्टर साहब. एवरीथिंग इज लाइफ इज रिलेटिव. राइट सराफ साहब, आई होप आई आंसर्ड योर क्वेश्चन बाय गिविंग एन अमेजिंग स्टोरी. यस, एनीबॉडी एल्स वांट्स टू से समथिंग? यस अश्विनी सर, कुछ बोलना चाहते हैं आप? नहीं सर, बहुत ही एनलाइटनिंग स्पीच था सर. एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव था हमारा, जो हम लोग काम करते हैं और जो काम नहीं करते. हाँ, जो हम लोग परस्यू करते मजे करते. वर्ड चेंज कर लो ना, काम नहीं करते हम लोग अभी, जो मजे करते. वर्ड शब्द संभालो. काम बोला तो नेगेटिव आ जाएगा माइंड में. हाँ बोलो आगे. सर, ये प्लेजर और हैप्पीनेस में जो डिफरेंशिएट हम लोग करना सीख रहे हैं. और जो जैसे कि सर आपने कहा कि कोई भी चीज जो परमानेंट है उसके लिए वी शुड परसू फॉर दैट ओनली. जो टेंपरेरी है दैट इज नॉट गोइंग टू गिव एनी लॉन्ग टाइम हैप्पीनेस. करेक्ट. नो, दैट विल गिव यू ओनली प्लेजर. दैट विल गिव ओनली प्लेजर ओनली. राइट सर. सिंपल है लॉजिक अश्विनी. मटेरियल विल गिव यू प्लेजर, नॉन मटेरियल विल गिव यू हैप्पीनेस. सिंपल सिंपल है अश्विनी. आप अपने बीवी के साथ दिवाली के लिए शॉपिंग जाते हो, ठीक है ना, बच्चा है. आप क्या बोलते हो अपने बीवी को? जो मांगता है आप खरीद लो बोलते हो. और बीवी टर्न करके बोलती है आप भी कुछ ले लो ना अपने लिए. आपका जवाब क्या होता है मालूम है? अरे मेरे पास इतना टी शर्ट शर्ट सब पड़ा है, छोड़ो ना, तुमको मांगता है तुम ले लो. यस और नो? यस सर. यू अंडरस्टैंड दैट गिव्स यू हैप्पीनेस? नो. When you see a smile on your wife's face, when you see a smile on your child's face, when you see a child on your father and mother's face, that gives you happiness. But खुद के लिए कुछ करोगे तो pleasure ही मिलेगा. अश्विनी साहब, shift your focus from yourself to life. Work के ऊपर ध्यान मत रो, life पे ध्यान करो. Work तो balance automatically हो जाएगा, हो ही जाएगा. Because डोसा मंगाया, सांबार चटनी तो आएगा. Thank you, sir. It is so simple. Very nice program, sir. मैं कमेंट करूं? Yes, Ashwini. Yes, sir. Madhusudan sir, आप कुछ बोलना चाहते हैं? नहीं सर, बहुत अच्छा प्रोग्राम रहा सर आपका. और इसमें हम लोग के लिए सौभाग्य है कि आप आए. हम लोग इतना अच्छा वर्क लाइफ बैलेंस पर बताया सर. बहुत बहुत धन्यवाद आपका. समझ रहे हैं अश्विनी सर? इट्स सो इजी. शब्द सीक्वेंस बदलो, बस खत्म. जस्ट चेंज द सीक्वेंस. बीवी नहीं है, हीरोइन नहीं. हेलो, बीवी नहीं है, हीरोइन नहीं. पति नहीं है, हीरो है. शब्द बदलो, इमोशन बदलो. शब्द बदलो, इमोशन बदलो. दैट्स इट. सुनी सर, इन करो. वोट ऑफ थैंक्स. सर, इट इज मेमोरेबल, एक्सेलेंट, अविस्मरणीय, अभूतपूर्व. जितने विशेषण हम जोड़े वो कम पड़ेंगे. आपने जो रास्ता दिखाया है और आपने जो सोच विकसित किया है वो अभूतपूर्व है. वो हम लोग के सोचने के ढंग को बदल देगा, जीने के ढंग को बदल देगा. आदमी कभी भी लेट नहीं होता. अभी भी हम लोग अपने को चेंज करें, अपने सोच को विकसित करें तो शायद वो हैप्पीनेस मिले. प्लेजर की अब जरूरत नहीं है सर. ऊपर वाले ने इतना दे दिया कि अब संभल नहीं रहा. लगभग हर डॉक्टर इतना कमा लेता है कि वो संभाल नहीं पाता है. हम मेहनत करते हैं, इंजॉय कोई और करते हैं. हम इंजॉय नहीं कर पाते. रातों की नींद गायब रहती है, दिन का चैन गायब रहता है और हम लोग दौड़े जा रहे हैं ये देख कर के, अरे वो तो बहुत काम कमा लिया, वो तो बहुत कमा लिया, बहुत पैसे कमा लिया. ये भ्रम है, मायाजाल है. असली चीज जो लाइफ है, जो फैमिली है, जो रिलेटिव्स हैं, सारे लोग छूट गए. सारे लोग यही जान रहे हैं कि हम पैसे के पीछे भाग रहे हैं. उनके मन में एक कॉम्प्लेक्स है कि इस आदमी के पास तो टाइम नहीं है, क्या जाए उससे, क्या बातें करें. रियली सर, आपने हम लोग का सोच बदल दिया, दिशा बदल दी. अब हम अपने को इस लाइन पे लाएंगे कि लाइफ को पहले और वर्क बाद में. और वर्क आएगा भी तो इसको एंजॉय करेंगे, इसको वर्क नहीं मानेंगे. इसको कहेंगे एंजॉयमेंट के लिए ऑपरेशन कर रहे हैं, एंजॉयमेंट के लिए पेशेंट देख रहे हैं,
और पेशेंट डॉक्टर्स का रिलेशन डेवलप करेंगे, क्योंकि वो पेशेंट हमें रोटी देता है, उसे नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। करेक्ट, वो है तभी हमारा अस्तित्व है, वो नहीं रहता तो सर्राफ साहब या मधुसूदन कोई नहीं पूछता उनसे, कोई नहीं। मेरी पहचान, मेरी दुकान, मेरा ईमान, सब कुछ मेरा मरीज है। थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच मधुसूदन सर, थैंक यू अश्विनी, थैंक यू फॉर बीइंग वेरी सपोर्टिव कि मैं आपके साथ ही पूरा टाइम बात कर रहा था। नहीं सर, सबसे खुशी की बात सर है, एक शिकायत है। मधुसूदन सर कुछ बोल रहे हैं, बोलिए ना सर। एक शिकायत है, आपने अश्विनी को बहुत ढेर सारा आशीर्वाद दिया, हम लोगों को आशीर्वाद कम दिया। अरे सर, ऊपर वाला दे देगा सर। सर बोलिए। सर सबसे खुशी की बात है कि श्रीनिवासन सर डेढ़ घंटा लगभग लगातार बोलते रहे, थोड़ा भी चेहरे पर कोई शिकन नहीं, कोई थकावट नहीं। रियली आप सर बोले कि लाइफ स्टाइल अपने अनुसार चेंज कर अपने अपने आप परिवार को समय देकर ही आप प्लेजर मैंने ले सकते हैं, हैप्पीनेस ले सकते हैं। प्लेजर के पीछे भागते रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा। हम लोग तो आधा घंटा 10 मिनट बोलते हैं तो थक जाते हैं, सच्चाई है। लेकिन सर आप डेढ़ घंटा लगातार बोले और आपके चेहरा पर एकदम ग्लेजिंग उसी तरह। एक कंप्लीमेंट और देना चाहूंगा, पिछले कई दिनों से हम लोग बहुत सारे बहुत बड़े स्पीकर्स को सुन रहे हैं, ये लगता है वो थियोरेटिकल बातें, आपने जो बातें की है वो बिल्कुल व्यवहारिक बातें हैं। और आप वन अप तो नहीं, यू आर द बेस्ट, बाकी लोग भी अच्छे, बाकी लोग भी मोस्ट ऑफ द स्पीकर, लेकिन आपने जो व्यवहारिक बातें की हैं और आपने जो दिखाया है और जो आपने निर्देश और डायरेक्शन दिया है, वो ऐसा किसी ने आज तक नहीं किया है सर। यू आर द बेस्ट, यू आर द बेस्ट। मोस्ट ऑफ द स्पीकर जो है सर, वो आते हैं तो बड़ा बड़ा फोटो फिल्म बना के आते हैं, उसी को दिखाते हैं, उसी को समझाते हैं। सर ने एकदम बेस लाइन पर बात किया, ये बहुत बड़ा सर बात है। और ये हम लोग आपके क्या कहिए, मैंने शानमंद है, आपने जो शिक्षा दिया आज, मैं इसको बुला नहीं पाऊंगा पूरा एसोसिएशन। मधुसूदन सर, मधुसूदन सर, आप लोग का लाइफ में और भी अच्छा करूंगा, कैसे पता है? आज मैंने जो भी आपको पढ़ाया उसका मैं, आप मेरे को अपना चैट सेक्शन में आपका ईमेल आईडी डाल दीजिएगा, मैं आपको ये प्रोग्राम का पोस्टर बना के भेजूंगा। उस पोस्टर में आप अपना बिहार ऑर्थोपेडिक एसोसिएशन का लोगो लगा दीजिए और उसका आप पोस्टर बना के सब डॉक्टर को दे दीजिए, उनके कैबिन में लगने दो, हर दिन वो देखने दो कि यार ये बताया क्या ये टकले ने मेरे को आज। थैंक यू सर, थैंक यू। आप ईमेल आईडी अपना इमीडिएटली डाल दो चैट में, आपको भेज दूंगा। सराफ हॉस्पिटल, हाँ मिल गया मेरे को, सर का मिल गया, सराफ डॉक्टर अश्विनी का भी मिल गया। मैं अभी अभी इमीडिएटली आपको प्रोग्राम के बाद आपको भेज रहा हूँ, ठीक है ना? ठीक है सर, मेरा भी होगा पैड पर। हाँ सर, मेरा भी होगा उस पैड पर भी। एक मिनट, हाँ नहीं, एक है डॉक्टर अश्विनी गौरव @gmail.com और सराफ हॉस्पिटल @gmail.com। और कोई है? अक्षय तिवारी जी है, और कोई है? चलो मैं 2-3 जन को भेज देता हूँ, बस हो गया ये, बराबर है सर? इट्स एन अमेजिंग पोस्टर ऑफ द समरी ऑफ द प्रोग्राम। हाँ सर, थैंक यू सर, ये ब्यूटीफुल पोस्टर है। आप बिहार ऑर्थोपेडिक एसोसिएशन का एसएन सराफ साहब लोगो लगा दीजिए कॉर्नर में, और जितने भी भारत के ऑर्थोपेडिक जो अटेंड किया उनको सबको भेज दो। जब भी वो पोस्टर देखोगे ना अश्विनी साहब, आपको मेरा प्रोग्राम याद आएगा। यार इतना सिंपल चीज मैं कह सकेगा, आप अभी किया तो सब याद रखोगे, पर वो घर में जाके सोने के बाद भूल जाओगे। नहीं सर, नहीं सर, यू वांट टू सी द पोस्टर? मैं दिखाऊं आपको, चलो पोस्टर दिखा भी देता हूं आपको, चलो एक मिनट। अरे एक मिनट, स्टॉप शेयर। ये देखिए सर, पहला वाला जी सर, ये बोला मैंने आपको अश्विनी साहब, यस सर। दूसरा वाला बोला था मैंने, yes, तीसरा sir. वाला मैं बोला नहीं आपको स्टोरी, तो वो स्टोरी, ये पोस्टर फोटो निकाल देता हूं मैं, तो आपको समझेगा नहीं क्या है करके, तो बाकी का ही देखो। ये है रनिंग रेस बताया, 400 ग्राम बताया, डोसा बताया, हलवा बताया, रेडियो बताया, ग्रैटिट्यूड बताया। हलवा वाला सर बेस्ट है, हलवा अच्छा लगा ना?
सर। तो ये पोस्टर मैं अभी आपको भेज देता हूँ, इसको आप लोगो लगाओ बिहार अर्थक्वेक एसोसिएशन का और सबको बांट दो सर, ठीक है। सराफ साहब थैंक यू वेरी मच वंस अगेन, धन्यवाद। मधुसूदन सर थैंक यू वेरी मच, अश्विनी सर बातें करते में अगर भूल चूक में मैं कुछ गलत बोल दिया तो माफ कर देना। नहीं सर, नहीं नहीं, हो जाता है कभी बात करते टाइम कुछ अपना बम्बैया लैंग्वेज में कुछ बोल दिया होगा तो माफ कर देना बस, ठीक है। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। उमेश के सोनी ने भी भेजा तो उनको भी भेज देता हूँ मैं, उमेश सर ने भी अपना ईमेल आईडी भेज दिया। मधुसूदन सर आप सर आप वोट ऑफ थैंक्स दे दीजिए सर। हाँ जी सर, वोट ऑफ थैंक्स कौन दे रहे? मधुसूदन सर। मधुसूदन जी सर हैं, चले गए मधुसूदन, ऑफ हो गए अभी हैं लगता है। नहीं है सर, सर आप दे दीजिए सर। हाँ सर आप ही बोल दीजिए ना सर, आप सर हो गया। मैंने बहुत सी बातें सुनी और बहुत सी बातें अब फॉलो भी करेंगे। मेरे बहुत से कलीग जिन्होंने देखा वो अमृत पान किया है, उन्होंने लगभग अमृत पान किया है। जिन लोगों ने ये सोचा कि अरे ये तो अजीब अजीब बोल रहे हैं और नहीं सुन रहे हैं, तो मैंने मैं ये कहूंगा कि वो लोग मिस किए। ये मैसेज हम लोग दोबारा कहेंगे कि आप उनसे सुनिए सीखिए। और आज का यंग जनरेशन बिलीव मी पेशेंट से सिंसियर नहीं है, लव नहीं है, अफेक्शन नहीं है, वो भागा जा रहा है, ये भी ले लें वो भी कर लें वो भी कर लें। तो उनके लिए आप एक बहुत बड़ा प्रेरणा की स्रोत है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत कुछ सीखा इस उम्र में आपसे और अब बहुत ही अच्छा लगने लगा है सोच अब लगने लगा है कि बिल्कुल चेंज अपने को करेंगे। सारे दोस्त छूट गए, सारे रिलेटिव छूट गए इस भाग में, अल्टीमेटली क्या रहा, ऐसी चीजें रही जिसको खुद इंजॉय नहीं कर सकते, वही 400 ग्राम वाली बात, राइट। तो सर आप आए, बहुत लोगों को आप सिखाए, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। और एक बार मैं आऊंगा लाइव में प्रोग्राम करने के लिए, लाइव में मेरा प्रोग्राम और भी अच्छा होता है। बिहार आऊंगा पटना प्रोग्राम करने के लिए आपके लिए सरफ साहब, हम लोग आपको फिर दोबारा बुलाएंगे। बहुत लाइव में तो मेरा और भी ड्रामा होता है, है? मन नहीं भरा, मन नहीं भरा और फिर हम लोग आपको बुला रहे हैं सर। जरूर सर, धन्यवाद, थैंक यू, गुड नाइट सर। आपका म्यूट है मधुसूदन सर। अश्विनी कैसा लगा? सर अच्छा था सर, बहुत इंटरेस्टिंग था इनका, तो बहुत मजेदार है, लेकिन मजेदार है भाई, ऐसा तो कोई कोई